अस्सलाम वालेकुम। मेरी आवाज़ सबको आ रही होगी? हाय लेडीज़ एंड जेंटलमैन, दिस इज़ निम्रा सफ़दर फ्रॉम बीजी खान मेडिकल कॉलेज और आज की आपकी होस्ट मैं ही हूँ। तो आई वेलकम यू गाइस ऑल। हम बस बाकी पार्टिसिपेंट्स का वेट कर रहे हैं, सब इधर ज्वाइन करते हैं। और बस फिर स्पीकर हमारे साथ मौजूद है आमना समर्थ खान, एंड लेट्स वेट फॉर सम टाइम। तो निकले हैं एक ऐसे सफ़र पर जिसका ना मुझे पता है ना ही आप लोगों को पता है, और वो है ज्ञान का सफ़र। तो आइए मिलते हैं ज्ञान के सफ़र के सितारों से जो कि मेरे साथ मौजूद हैं। तो ओवर टू यू गाइस, आप लोग अपना अपना इंट्रोडक्शन दें।
जी अस्सलाम वालेकुम। फर्स्टली हम आपको टीम से इंट्रोड्यूस करा देते हैं। बेसिकली इट्स अ कलेबरेशन बिटवीन मेडिकल स्टूडेंट एसोसिएशन पाकिस्तान MSAP एंड RSRS एंड यू हैव ऑर्गेनाइजर्स फ्रॉम डिफरेंट कॉलेजेस बीइंग द पार्ट ऑफ होल ऑर्गेनाइजिंग कमेटी एंड फैसिलिटेटिंग दिस वेबिनार फॉर यू गाइस। टॉकिंग अबाउट माई सेल्फ, आई एम मरियम तारिक फ्रॉम अजीज़ फातिमा मेडिकल एंड डेंटल कॉलेज फैसलाबाद। And talking about Medical Student Association Pakistan, it's basically an organization that is working at national level in Pakistan and it is associated internationally with IFMSA Pakistan. It further has 6 departments, one of which is Standing Committee of Research Exchanges, which is dealing with research awareness as well as providing research exchanges to the students worldwide. Next, I would like to nominate Abdullah. He's also a coordinator for this activity. Assalamu alaikum. I am Lorvi DGKMC. DGKMC में चूँकि IFMSA भी like बहुत primitive stage में है और as such national events बहुत कम होते हैं, तो I am very much thankful to MSA team कि जिन्होंने हमें platform दिया एक national event के लिए। और ऑल ओवर पाकिस्तान में देख रहा था, रजिस्ट्रेशन फॉर्म में देख रहा था कि सिंध से हमारे साथ बहुत ज़्यादा पार्टिसिपेंट्स हैं, इसी तरह कि PK से हमारे साथ जो है हैबर गर्ल्स मेडिकल कॉलेज है उससे बहुत ज़्यादा पार्टिसिपेंट्स हैं। तो इन सब पार्टिसिपेंट्स को एक प्लेटफॉर्म पे इकट्ठा किया MSA ने, और हमें लाइक एक कॉमन थिंग जो रिसर्च जो बहुत इम्पॉर्टेंट है मेडिकल फील्ड में, उसके लिए हमें एक प्लेटफॉर्म दिया। और RSRS का मैं बहुत ज़्यादा थैंकफुल हूँ जिनके कोऑर्डिनेट कर रहे हैं तलहा बिलाल, इन्होंने हमें स्पीकर्स दिए और लाइक हमें अपॉर्चुनिटी दी कि हम एक बहुत ज़्यादा प्रेस्टिजियस इंस्टीट्यूट RMU से सीख सकें और उन चीज़ों को अपने कॉलेज में इम्प्लीमेंट कर सकें। थैंक यू। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। आई एम ऑडिबल टू ऑल ऑफ यू? Yes, you are audible. Yes, you are audible. Yes, you are audible. Assalamu alaikum to all of you. I hope everyone is fine and energetic enough for today's session. Let me introduce myself. I am Talha Bilal, a second year medical student at Rawalpindi Medical University, and I am the local officer for research exchange in MSAP, and also one of the coordinator of today's session. So first of all, I'm very thankful to all of you for joining us, and we are highly hoping and we will make sure that you guys grab the most from today's webinar. So let's see. Also, RSRS is a society of my university. It stands for Rawalpindi Student Research Society, made by the students and for the students. Medical research, everyone knows that is one of the most daunting terminologies for a medical student. RSRS works on a vision to make this cumbersome process of research approachable and inclusive for the students, holding webinars and seminars for research methodology and data analysis, to providing research mentors for freshly admitted medical students. RSRS has been increasingly working to inculcate the young aspiring researchers with the knowledge and skills they need to become future leaders. And it holds conferences and symposia regularly, where keynote and influential speakers from different specialties are invited. So it's the big short. So I am hoping that you guys will enjoy the session. And yeah, that's all from my side. Thank you so much. Over to the host. Okay. I am back guys, और हमारे साथ एक स्पीकर ऑन बोर्ड आ चुके हैं, who is Amna Zumart Khan. Let me introduce her briefly to you. She is an enthusiastic researcher, class coordinator of RSRS, deputy head research, VF, executive members research department, RCAP, executive member research department since 2022. So let's start with our webinar. We'll have this. I hope you'll make this webinar an interactive one. Over to you, Amna.
Assalamu alaikum everyone. I am Amna Zamurat Khan, a second year medical student at RMU. And okay, I'll just start the session. Let me just share my screen with you guys. Speaker is just rejoining. We're starting in a bit. Thank you for your patience. Okay, is my screen visible now? Yes, on EDM slide it's visible. Okay, so I'll just start now. Abhi jo hamara aaj ka topic hai, that will be just introduction to research. Like, it is not a really detailed insight into the research and the methodology, but like, you know, the basics. So, yes, let's start this. Okay, so what are we going to learn today? Basically, what is research?
why we do research and how to start your own research as a beginner. Because I just started statistics, and a lot of you guys are from DG Khan Medical College and medical colleges from SIMS, and there were people from KE and there were people from Dow. So, there's a lot of diversity. So I just take it like as a very common way to research. Then we will learn about the types of research. Sorry for the interruption. Actually, your voice is reverberating since you have joined from two devices. Kindly fix that. It's not clear. It is clear now. Is it clear now? It's clear. It's just the background noise. थोड़ी सी background noise आ रही है. बाकी it's clear. According to the comments as per the live chat of YouTube. Okay. Okay. Wait a minute. Let me just. I hope it's better now. Okay, I'll just resume then. So, what is research? So, research is a systemic process of inquiry and investigation that involves gathering information, analyzing data, drawing conclusion to expand knowledge, solve problems, or answer questions. This is a very bookish definition, and इससे हमें इतना कुछ idea नहीं होता कि what actually is research. So what actually is research for us as medical students? As medical students, research क्या है कि we analyze के हमारे इर्द गिर्द medicine की field के अंदर क्या problems हैं और क्या हमें इस time face करने के लिए मिल रहा है disease या कोई भी ऐसी चीज़ उसको हमने कैसे सॉल्व करना है. ठीक है. सो बेसिकली सबसे पहले हमारे पास एक क्वेश्चन है कि कोई भी प्रॉब्लम हमारे इर्द गिर्द, जैसे आप सबको पता है 2020 में कोविड का वायरस आया और मतलब एपिडेमिक फैल गई सारा कुछ, तो दैट वाज अ सॉर्ट ऑफ प्रॉब्लम. ठीक है. तो वी हैव अ प्रॉब्लम, फिर हम उस पर क्या करते हैं, वी गैदर इंफॉर्मेशन, वी एनालाइज इट एंड ड्रॉ कंक्लूजन टू बेसिकली फाइंड अ न्यू रिजल्ट. मतलब बाकी द टॉपिक कैन बी एन ओल्ड वन, लेकिन हमारे रिजल्ट्स पहले से डिफरेंट होने चाहिए. दिस इज व्हाट एग्जैक्टली रिसर्च इज. ओके, सो नेक्स्ट थिंग, व्हाई वी डू रिसर्च, लाइक व्हाई इज देयर इवन नीड फॉर डूइंग रिसर्च. लाइक यू नो एज अ होल व्हाई वी डू रिसर्च एंड व्हाई वी डू रिसर्च एज मेडिकल स्टूडेंट्स. As a whole, we do research to find new things, to discover new things, and just like as a whole field. Lekin in medicine, there can be two reasons for us, but they can be. First of all, there is a thing EDM. So EDM is basically evidence-based medicine. ठीक है. तो इसमें हमारे पास क्या होता है कि it involves critically evaluating research studies, systematic reviews, and clinical trials to guide medical practices. We all know कि मेडिकल प्रैक्टिसेस जो हैं वो टाइम के साथ साथ हमें चेंज करनी पड़ेंगी. क्यों? क्योंकि हमारे पास नए डिजीज़ पैटर्न्स आ रहे हैं, नई चीज़ें आ रही हैं. बिकॉज अगर पैथोजेंस इवॉल्व कर रहे हैं विद टाइम, तो ऑफ कोर्स उनको कम्बैट करने के लिए लाइक ट्रीटमेंट्स के मेथड भी उनको भी चेंज होना पड़ेगा. सेम आई विल गो विद एग्जांपल ऑफ कोविड. तो कोविड में वी सॉ के एक नई चीज़ इवॉल्व होकर हमारे सामने आई है, एक नई डिजीज़ आई है. तो उसके लिए वी कुडंट यूज़ लाइक ओल्ड मेथड्स ऑफ ट्रीटिंग. हमें एक नया ट्रीटमेंट चाहिए था, अ स्ट्रॉन्गर ट्रीटमेंट वॉज रिक्वायर्ड. तो इसलिए रिसर्च होती है कि जो मेडिसिन में टाइम टू टाइम जिस तरह से डिजीज़ इवॉल्व हो रही हैं, इस तरह से उनका ट्रीटमेंट का मेथड भी इवॉल्व किया जा सके. सो दैट इज़ एक्चुअली एविडेंस बेस्ड मेडिसिन. एंड सेकेंड थिंग, लाइक दिस इज़ द एक्चुअल रीज़न वाई मोस्ट ऑफ द पीपल डू रिसर्च. तो इट्स एक्चुअली CIP स्कोरिंग. अच्छा, अब सीन ये होता है कि वी ऑल डू MBBS और उसके बाद हम लोगों ने रेजिडेंसी करनी होती है. तो हम लोगों ने रेजिडेंसी में जाना है, तो उसके लिए इन पंजाब वी हैव दिस सेंट्रल इंडक्शन पॉलिसी.
I don't know about other provinces, but in Punjab we have this central induction policy, और उसमें हमारा proper merit बनता है, जैसे हमारा MD CAT के time एक merit बना था, और उसमें research के 5% marks होते हैं. 5% marks ऐसे होते हैं कि अगर आप दो researches करोगे तो you will get 5%, otherwise it will be like 2.5%, 2.5%. तो हाँ, that matters a lot. और दूसरी चीज़, you know, a lot of people they go for USMLE, PLAB and international exams, international licensing exams. तो उसमें your CV should be very strong. तो उसमें आपके पास researches होनी चाहिए. अब US में when you apply तो आपके पास अगर researches हों तो that is something very important. In PLAB भी researches are very important, और उसमें specifically clinical audits are important. मतलब कि उनको ज़्यादा वेटेज मिलती है, लेकिन ओवरऑल इट्स इम्पॉर्टेंट फॉर यू सी वी. ओके, सो हाँ, यहाँ पे एक चीज़ आई वांट टू क्लियर कि मैंने फॉर्म्स में भी देखा, अलॉट ऑफ पीपल हैव आस्क्ड दिस क्वेश्चन कि एज अ बिगनर हम रिसर्च करें कैसे. ठीक है, रिसर्च से रिलेटेड आपको सारी इन्फॉर्मेशन इंटरनेट वगैरह से भी मिल जाती है, सब कुछ हो जाता है, लेकिन ग्राउंड रियलिटीज़ में रिसर्च की कैसे जाए. This is like a very important question. तो in RMU we have like a research society, RSRS. मतलब उसमें हमारे पास ये सीन होता है कि we submit our question to RSRS, they register it, they put it in a directory ताकि overlap वगैरह ना हो. वो ethical review board की meeting भी वही लोग कराते हैं, सब कुछ वो करते हैं, but I know बाकी government medical colleges में it's not the same. So but can be your pathways. अच्छा, अब first of all तो अगर आपकी university में कोई रिसर्च बेस्ड सोसाइटी है तो इट्स वेल एंड गुड. मतलब यू कैन जस्ट कॉन्टेक्ट देम एंड दे टेल यू के वट शुड बी योर पाथवे. ठीक है, सेकेंडली अगर आपकी यूनिवर्सिटी में कोई रिसर्च सोसाइटी नहीं है तो फिर क्या करना चाहिए. अच्छा, फिर ये करना चाहिए आपको कि हर यूनिवर्सिटी में देर आर सीनियर्स हु आर लाइक पॉपुलर फॉर डूइंग रिसर्च, तो आप उनके पास जा सकते हो. तो लाइक हर सोसाइटी में, लाइक हर यूनिवर्सिटी में कोई ना कोई रिसर्च तो कर ही रहा ना, तो यू जस्ट अप्रोच देम एंड आस्क देम कि मैं रिसर्च करना चाहती हूँ या मैं रिसर्च करना चाहता हूँ, तो मुझे मुझे क्या करना चाहिए. हो सकता है वो लोग वो आपको अपने ग्रुप में ऐड कर लें, हो सकता है वो आपको गाइड कर दें कि आपने क्या करना है. अगर वो आपको अपने ग्रुप में नहीं ऐड करते या गाइड भी नहीं करते, तो यू कैन जस्ट से कि कैन यू जस्ट लाइक टेक अस इन योर ग्रुप एज एन ऑब्जर्वर टू जस्ट ऑब्जर्व थिंग्स. बिकॉज वंस यू ऑब्जर्व थिंग्स यू नो कि किस तरह किस किस मेथड से मैंने गुजर के सारा काम करना है. तो दिस इज द थिंग, यू कैन अप्रोच सम सीनियर हु लाइक डू रिसर्च. ओके, सो अगर वो भी नहीं, अगर आपके पास आपको कोई सीनियर भी नहीं मिलता, तो फिर आप क्या कर सकते हो. फिर आप ये कर सकते हो कि अपने साथ के ही किसी कोलीग को जो जिसने रिसर्च स्टार्ट किया है, इवन इफ ही she is not a very experienced researcher, so you can just approach them and say ke acha okay fine hum milke research kar lete hain, we will do stuff together, or internet se leke bhi usko chal sakte hain. Yeah, you can approach teachers in your university who supervise research. To kuch teachers they are popular for supervising research, you can just approach them and ask them for help. These can be like ways for you to get into research. Acha, next we have types of research. ओके, तो ऑनेस्टली देर आर अ लॉट ऑफ टाइप्स ऑफ रिसर्च, बट लाइक वट इज़ इम्पॉर्टेंट फॉर मेडिकल स्टूडेंट्स, आई जस्ट लाइक गोन टू दीज टाइप्स. सबसे पहले वी हैव ऑब्जर्वेशनल स्टडीज़. अच्छा, ऑब्जर्वेशनल स्टडीज़ में अब हमारे पास होता क्या, देर आर एक्चुअली टू टाइप्स ऑफ स्टडीज़, ऑब्जर्वेशनल स्टडीज़ एंड एक्सपेरिमेंटल स्टडीज़. बट मेडिकल स्टूडेंट्स बींग स्टूडेंट्स, आपको एक्सपेरिमेंटल स्टडी करने की परमिशन नहीं मिलती, कहीं पर भी नहीं मिलती. तो आप यू जस्ट ऑब्जर्व एंड लाइक एनालाइज, और आप उसी के ऊपर रिसर्च करते हो. तो ऑब्जर्वेशनल स्टडी में हमारे पास क्या क्या आता है, हमारे पास क्रॉस सेक्शनल स्टडी आती है, केस कंट्रोल स्टडी आती है, एंड कोहर्ट स्टडी आती है. क्रॉस सेक्शनल स्टडी, व्हाट एग्जैक्टली इज क्रॉस सेक्शनल स्टडी. जैसे आप लोग इमेजिन कर लें, देर इज़ अ टाइम लाइन. ठीक है, देर इज़ अ टाइम लाइन, देर इज़ अ पास्ट, प्रेजेंट एंड फ्यूचर. हम क्रॉस सेक्शनल स्टडी में सिर्फ एक स्पेसिफिक पॉइंट पे ही चीज़ों को एनालाइज करते हैं, वी डोंट फॉलो देम इनटू द पास्ट और इनटू द फ्यूचर ऑन द टाइमलाइन. ठीक हो गया, जैसे एक टाइम पे स्पेसिफिकली किसी चीज़ की कितनी प्रीवेलेंस है. केस कंट्रोल स्टडी में हम क्या करते हैं कि कोई भी जो हमारे पास क्वेश्चन लाइक इंडिविजुअल्स हैं, उनको किसी प्रॉपर केस को एक कंट्रोल्ड केस से कंपेयर करते हैं. ठीक है, और पोटेंशियल रिस्क वगैरह फाइंड कर सकते हैं.
और कोहर्ट स्टडी में क्या करते हैं, जैसे मैंने आपको क्रॉसेक्शनल स्टडी में बताया था ना कि वी डोंट फॉलो अ टाइमलाइन, मतलब हम एक स्पेसिफिक पीरियड ऑफ टाइम में फाइंड करते हैं कि इस जगह पे क्या हो रहा था. कोहर्ट स्टडी में हम उसको फॉलो अप करते हैं इन टाइमलाइन, कि फॉर एग्जांपल अगर एक चीज़ हो गई थी एक पॉइंट पे तो फ्यूचर में उसके क्या इफेक्ट्स वगैरह हुए थे, ऐसे कर सकते हैं. अगर मैं आप लोगों को इसकी एग्जांपल दूँ तो ये है कि हम जैसे रिसर्च करते हैं, अच्छा नॉर्मली जो हमारी सबसे ज़्यादा रिसर्चेज होती हैं ना, दे आर क्रॉस सेक्शनल स्टडीज़, तो कोहर्ट और केस कंट्रोल इतनी ज़्यादा नहीं होती, लाइक अ लॉट ऑफ देम आर क्रॉस सेक्शनल स्टडीज़. तो इसकी एग्जांपल जैसे मैं दे सकती हूँ कि आई वांट टू फाइंड के व्हाट इज़ एटीट्यूड ऑफ मेडिकल स्टूडेंट्स ऑफ आरएमयू टूवर्ड्स ट्रांसजेंडर्स, ठीक है. तो आई विल बी फाइंडिंग इट इन अ स्पेसिफिक स्लॉट ऑफ टाइम लाइक 3 months, तो दैट इज़ क्रॉस सेक्शनल स्टडी. लेकिन अगर मैं किसी ड्रग का अफेक्ट फाइंड कर रही हूँ एक स्पेसिफिक ग्रुप ऑफ पीपल पे, और मैंने उनको पहले वो ड्रग दिया और लाइक मैं उसको पूरा फॉलो अप कर रही हूँ कि फ्यूचर में उसकी क्या क्या कॉम्प्लिकेशंस हुई हैं, तो दैट बिकम्स कोहर्ट स्टडी. आई होप इट्स क्लियर. ओके, सो आफ्टर दैट वी हैव लाइक एक्सपेरिमेंटल स्टडीज. अच्छा, एक्सपेरिमेंटल स्टडी में हमारे पास क्या होता है, आई ऑलरेडी टोल्ड यू गाइस कि एक्सपेरिमेंटल स्टडीज़ हमें करने की इजाज़त नहीं होती, लेकिन इसमें होता क्या है, हम क्या करते हैं कि एक स्पेसिफिक ग्रुप ऑफ पीपल को ले लेते हैं और उन पे हम किसी ट्रीटमेंट का अफेक्ट चेक करते हैं, ठीक है. कि फॉर एग्जांपल कोई भी नई डिज़ीज़ आई है और हमें लगता है कि दिस ड्रग वुड बी यूज़फुल फॉर दिस डिज़ीज़, तो हम चेक करते हैं कि क्या उन स्पेसिफिक लोगों को हम वो ड्रग देते हैं और चेक करते हैं कि क्या वाकई में उन पर वो यूज़फुल होगी एक प्रॉपर कंट्रोल्ड इन्वायरमेंट में उनको रख के, कि उनको कोई और डिजीज़ वगैरह ना और सब कुछ ना हो. लेकिन दिस इज़ नॉट अलाउड फॉर स्टूडेंट्स, सो आई डोंट थिंक सो आई नीड टू गो इनटू डिटेल ऑफ दिस. ओके, देन वी हैव द नेक्स्ट टाइप, लॉन्गिट्यूडनल स्टडीज. अच्छा, लॉन्गिट्यूडनल स्टडीज में हमारे पास क्या होता है कि लॉन्गिट्यूडनल स्टडी में हम एक एक्सटेंडेड पीरियड पे रिपीटेड सैंपल लेते रहते हैं, ठीक हो गया. जैसे फॉर एग्जाम्पल हमने चेक किया कि हमारे पास हैं पेशेंट्स हैं, ठीक है, और लाइक कोरोना के पेशेंट्स हैं, उनको हमने क्या किया, उनको हमने एक ड्रग दी, हमने उसका इफेक्ट फाइंड कर लिया, ठीक हो गया. ये तो एक्सपेरिमेंटल स्टडी हो गई, हमने उसका एक बार इफेक्ट फाइंड किया, फिर हमने कहा कि एक महीने के बाद अब हम दोबारा सैंपल लेंगे और चेक करेंगे कि क्या कोई कॉम्प्लिकेशन या कोई ऐसी चीज़ तो नहीं आई, फिर हम कहेंगे कि हम उसके एक महीने के बाद दोबारा सैंपल लेंगे. लाइक इसमें आप रिपीटेड सैंपल लेते हो, एक बार डाटा कलेक्शन नहीं होती, कई बार डाटा कलेक्शन होती है, तो दिस इज़ लॉन्गिट्यूडनल स्टडी. हाँ, फिर हमारे पास है मेटा एनालिसिस एंड सिस्टेमिक रिव्यूज़. तो मेटा एनालिसिस हमारे पास क्या होता है, मेटा एनालिसिस बेसिकली ये होता है कि जो सारी रिसर्चेज एक स्पेसिफिक टॉपिक पे हमारे पास अवेलेबल हैं, किसी भी टॉपिक पे अवेलेबल हैं, उन सबको हम स्टडी करते हैं और उनसे हम एक क्वान्टिटेटिव रिजल्ट निकालते हैं, लाइक इन द फॉर्म ऑफ फिगर्स हम रिजल्ट निकालते हैं. जैसे मैं किस चीज़ की यहाँ पे एग्जाम्पल कोट कर सकती हूँ, अभी एक था ब्रेन ईटिंग पैथोजन था, उसकी लाइक डिजीज़ काफ़ी कॉमन हुई थी और सारा कुछ, तो उस पर मैंने एक आर्टिकल पढ़ा था, दैट वाज एक्चुअली मेटा एनालिसिस, कि उसमें सारे आर्टिकल्स को लेके एक परसेंटेज निकाली हुई थी कि आज तक पाकिस्तान में टोटल कितने लोग इस चीज़ से अफेक्ट हुए हैं, ठीक है. तो लाइक सारे रिसर्चेस को लेके हमने एक ओवरऑल परसेंटेज निकाल दी है, तो इसको हम क्या कहेंगे, इसको हम कहेंगे मेटा एनालिसिस. और फिर हमारे पास है सिस्टेमिक रिव्यू. अच्छा, सिस्टेमिक रिव्यू और मेटा एनालिसिस आर अ बिट डिफरेंट. मतलब रिव्यू में हमारे पास ये होता है कि मेटा एनालिसिस में तो हम एक क्वांटिटेटिव चीज़ कर रहे थे ना, सिस्टेमिक रिव्यू में हम क्या करते हैं कि हम बहुत सारे पेपर्स हमने ले लेने हैं और उनको अप्रेस करने, और उसमें से जो जो सिलेक्टिव चीज़ हमें लगेगी, लाइक हमें लगेगी कि ये हमारे टॉपिक से रिलेटेड है, हम उस सारे को इकट्ठा करके एक हम रिव्यू लिख देंगे, ठीक हो गया. लाइक मेटा एनालिसिस में भी हम यही काम कर रहे हैं कि हम डिफरेंट रिसर्चेज ले रहे हैं और डिफरेंट रिसर्चेज को लेके उसमें से हम एक प्रॉपर एनालिसिस निकाल के, एक लाइक स्टैट्स निकाल के हम अपना रिजल्ट दे रहे हैं. सिस्टेमिक रिव्यू में भी हम यही काम कर रहे हैं, लेकिन दैट इज़ लाइक नॉट अ क्वान्टिटेटिव रिजल्ट, दैट इज़ मोर लाइक समराइजिंग अ लॉट ऑफ रिसर्च पेपर्स, सो दैट इज़ मोर लाइक समरी ऑफ पेपर्स ऑन अ स्पेसिफिक टॉपिक. ओके, उसके बाद रिसर्च मेथोडोलॉजी हमारे पास आ जाती है. अब रिसर्च मेथोडोलॉजी में हम लोग, इट्स लाइक हम कितने भी पॉइंट ले सकते हैं कि कौन बंदा इसको किस तरीके से लेके जा रहा है,
लेकिन जो मोस्ट कॉमन अप्रोच है मैं आपको उससे लाइक उससे बताने की कोशिश करती हूँ. तो सबसे पहले हमारे पास होता है लिटरेचर रिव्यू. अब आपने रिसर्च करनी है तो ऑफकोर्स यू नीड अ क्वेश्चन, यू नीड अ टाइटल फॉर योर रिसर्च कि आपने आखिर रिसर्च करनी किस चीज़ पे है. ठीक है, तो उसके लिए आपको वो क्वेश्चन मिलेगा कैसे, लाइक हाउ वुड यू नो के व्हाट आर द प्रॉब्लम्स गोइंग ऑन इन लाइक मेडिकल की फील्ड अभी. तो उसके लिए आप क्या करते हो, उसके लिए आप लिटरेचर रिव्यू करते हो. जब आप पढ़ते हो, आप जर्नल्स वगैरह पढ़ते हो, तो उसमें आपको आइडिया हो जाता है कि अभी इस टाइम हमारे पास राइजिंग प्रॉब्लम कौन सा चल रहा है. तो दैट इज़ वाई लिटरेचर रिव्यू इज़ इम्पॉर्टेंट. और फिर हमें पता हो कि उस चीज़ पे काम कितना हो चुका है. अच्छा, इसकी डिटेल में मैं बाद में जाऊँगी लिटरेचर रिव्यू की डिटेल में, लेकिन जस्ट टू टेल यू कि लिटरेचर रिव्यू करना क्यों है. लिटरेचर रिव्यू सबसे पहले तो इसलिए करना है कि हमने एक क्वेश्चन फॉर्मुलेट करना है अपनी रिसर्च के लिए, टाइटल फॉर्मुलेट करना है, उसके लिए हमने लिटरेचर रिव्यू करना है. देन हमारा क्वेश्चन बन गया एक बार, तो फिर हमने क्या करना है, उसके लिए हमने प्रॉपर एक रिसर्च डिज़ाइन चूज़ करना है. अब ये जो इससे पहले मैंने सारी टाइप्स बताई थी, दैट इज़ अ रिसर्च डिज़ाइन. तो आपने देखना है कि आपका क्वेश्चन बन गया. अब हाउ यू वॉन्ट टू टेक इट, इधर तो अगर आपने कोई उसमें ट्रीटमेंट चेक करना है तो दैट विल बी अ रेंडमाइज कंट्रोल, दैट विल बी अ एक्सपेरिमेंटल स्टडी. अगर आपने उसमें कुछ लाइक किसी चीज़ की प्रिवेलेंस चेक करनी है एक स्पेसिफिक टाइम पे, तो वो हमारे पास क्रॉस सेक्शनल स्टडी बन जाएगी. तो इस तरह मतलब आप उसकी टाइप फाइंड करोगे कि आपकी जो आपका जो रिसर्च क्वेश्चन है वो किस चीज़ के अंडर फॉल करता है. ठीक हो गया, जब आपको अपना रिसर्च का डिज़ाइन पता चल गया तो व्हाट यू डू नेक्स्ट इज साइनोप्सिस. अब साइनोप्सिस का हमारे पास ये सीन होता है कि साइनोप्सिस फाइनल जो हमारे पास आर्टिकल है उसके अंदर उसका कोई पार्ट या ऐसे नहीं आना होता. बट वाई इज़ इट इम्पॉर्टेंट और मैंने इसमें डाला क्यों है, मैंने इसलिए इसको इधर ऐड किया है क्योंकि जो साइनोप्सिस होता है वो आपको एथिकल जो आपका एथिकल रिव्यू बोर्ड है उसका अप्रूवल लेने के लिए चाहिए होता है. जब आप अपनी रिसर्च प्रेजेंट करते हो आईआरबी के सामने कि आपको परमिशन मिली अपनी यूनिवर्सिटी से कि ये हमारे पास ये मतलब ये रिसर्च एथिकली सही है भी या नहीं, तो उसके लिए आप अपना साइनोप्सिस उनको देते हो, आप अपना साइनोप्सिस उनको भेजते हो. साइनोप्सिस होता क्या है, साइनोप्सिस बेसिकली एक शॉर्ट फॉर्म होती है, लाइक एक समरी होती है आपकी रिसर्च की कि आपने अपनी रिसर्च में करना क्या है. अच्छा, इसके आप कंपोनेंट्स में ज़्यादा डिटेल में नहीं जाऊँगी, लेकिन वैसे मैं मेन बता देती हूँ. सबसे पहले आप उसमें ना अपनी जिस चीज़ पे भी आप रिसर्च कर रहे हो उसका आप इंट्रो लिखते हो. ठीक है, फॉर एग्जांपल मेरी एक रिसर्च है रिलेशनशिप ऑफ पीटीएसडी एंड स्लीप पैरालिसिस. ठीक हो गया, तो उसमें मैं क्या करूँगी, उसमें मैं अपने इंट्रोडक्शन में मैं पीटीएसडी के बारे में बताऊँगी, मैं स्लीप पैरालिसिस के बारे में बताऊँगी. और बताऊँगी कैसे, बताऊँगी इस तरह के मैं बाकी बिकॉज मैंने लिटरेचर रिव्यू किया है, मैं सबसे पहले लिटरेचर रिव्यू करके आई, तो मैंने अगर लिटरेचर रिव्यू किया तो आई नो के किस किस आर्टिकल में मैंने वो सारे आर्टिकल सेव करके रखे हैं, तो वहाँ से मैं चीज़ें लेके अपने इंट्रो में डालूंगी और नीचे प्रॉपर उनका रेफरेंस दूंगी कि हाँ यहाँ से मैंने फला इन्फॉर्मेशन लिया और यहाँ से मैंने फला इन्फॉर्मेशन लिया. तो ये आप इंट्रो में काम करते हो. इसके अलावा साइनोप्सिस में यू टेल अबाउट रैशनल ऑफ योर स्टडी कि आपकी स्टडी से मेडिकल की फील्ड को फ़ायदा क्या होगा, लाइक वाई आर यू इवन डूइंग दिस रिसर्च, इससे फ़ायदा क्या होगा. तो फॉर एग्जाम्पल इफ़ आई एम डूइंग द रिसर्च ऑन लाइक फोरामिना ऑफ क्लेविकल या कोई भी बोन, किसी भी बोन की मैं लेंथ पे मैं उसकी लेंथ फाइंड कर रही हूँ या कुछ भी ऐसी रिसर्च कर रही हूँ, तो लाइक उसका फ़ायदा मेडिकल फील्ड को एज अ जर्नल क्या होगा. तो उसमें क्या फ़ायदा हो सकता है कि रेडियोलॉजिकल यूजेस के लिए बाद में वो सारा डाटा यूज़ हो सकता है. ठीक है, इस तरह का उसका फ़ायदा हो सकता है. और सर्जिकल फील्ड में भी उसका डाटा सारा यूज़ हो सकता है बिकॉज व्हेन यू विल फाइंड के न्यूट्रिएंट फोरामिना कहाँ है एक बोन पे प्रेजेंट और कहाँ से कोई आर्टरी या वेन उसके ऊपर से गुजरी है, तो ऑफ कोर्स दैट विल बी यूजफुल इन सर्जरी. जैसे हम अक्सर क्लिनिकल्स में पढ़ते हैं कि यू नीड टू बी केयरफुल व्हाइल डूइंग दिस सर्जरी क्योंकि यहाँ से ये वेन गुजरी है, तो ऑफ कोर्स व्हेन यू आर फाइंडिंग इट इट विल हेल्प इन सर्जरी. हाँ ठीक है, अब आपने रैशनल भी लिखी अपने साइनोप्सिस में. नेक्स्ट थिंग क्या है, आपके ऑब्जेक्टिव क्या होंगे उसमें, आप ये भी मेंशन कर दोगे कि आपके ऑब्जेक्टिव क्या हैं इस रिसर्च में. आप अपने ऑब्जेक्टिव्स भी शेयर कर देते हो, अपना आप स्टडी डिज़ाइन शेयर करते हो, आपका ड्यूरेशन कितना होगा, आपकी लाइक सेटिंग क्या होगी, आप करोगे कहाँ पे रिसर्च, आप अपनी यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स पे कर रहे हो लाइक फॉर एग्जांपल मेडिकल स्टूडेंट्स ऑफ डीजी खान मेडिकल कॉलेज, या आप एक पूरे सिटी पे कर या लाइक आप पूरे एक सिटी पे कर रहे हो, ये चीज़ आप उसमें लिख सकते हो. अच्छा, अब आपने जब साइनोप्सिस अपना लिख लिया फिर आप क्या करते हो, अपना साइनोप्सिस सबमिट कराते हो आईआरबी बोर्ड को. ठीक हो गया,
आईआरबी बोर्ड हर यूनिवर्सिटी में होता है, मतलब हर यूनिवर्सिटी का आईआरबी बोर्ड होता है. उससे पहले यू ऑल्सो हैव टू गेट अ सुपरवाइजर फॉर योर रिसर्च. तो आप किसी भी टीचर के पास जाते हो जो रिसर्च कराते हैं आपकी यूनिवर्सिटी में, एंड यू आस्क देम के आप लाइक आप हमारी रिसर्च को सुपरवाइज करा देंगे, तो दे टेल यू के हाँ, मतलब दे कैन सुपरवाइज योर रिसर्च. एक्चुअली सुपरवाइजर होते तो इसलिए हैं कि दे शुड गाइड यू इन रिसर्च, बट लाइक अ लॉट ऑफ टाइम्स दे एक्चुअली डोंट गाइड यू, दे जस्ट टेल यू कि अच्छा क्या क्या करना है, बट दिस इज हाउ इट वर्क्स, सो जस्ट इग्नोर इट. तो एथिकल अप्रूवल, आप उसके लिए अपना सिनॉप्सिस भेज दोगे. अब आपने अपना सिनॉप्सिस भेज दिया एथिकल अप्रूवल के लिए, तो एथिकल रिव्यू बोर्ड होता है, प्रॉपर एक बोर्ड होता है, दे सिट एंड दे रीड योर सिनॉप्सिस एंड दे सी के क्या इस टॉपिक पे रिसर्च होनी चाहिए, क्या एथिकली ये सही है, इसमें कुछ ऐसी चीज़ तो नहीं है कि जो एथिक्स के उसके खिलाफ जाती है, तो दे अलाउ यू. अच्छा, तो नेक्स्ट चीज़ एथिकल, आपको अगर एथिकल अप्रूवल मिल गया है, इसमें ये होता है कि एथिकल अप्रूवल इधर दिल गिव यू द एथिकल अप्रूवल और दिल से कि आप अपनी रिसर्च में ये चेंजेस करो, आप अपने सिनॉप्सिस में ये चेंजेस करके लाओ कि आप डाटा कहाँ से कलेक्ट करोगे, किस तरह कलेक्ट करोगे, तो उसके बाद वो आपको अप्रूवल दे देंगे. और ये भी हो सकता है वो उसको टोटली डिसअप्रूव कर दें अगर एथिकली आपका टॉपिक सही नहीं था. नेक्स्ट चीज़ आप क्या करते हो, जब आपको अप्रूवल एक बार मिल गया, देन यू गो फॉर डाटा कलेक्शन. ठीक है, डाटा कलेक्शन में वी हैव लाइक अ लॉट ऑफ वेज फॉर डूइंग डाटा कलेक्शन. जो मोस्ट कॉमन करते हैं स्टूडेंट्स, दे गो फॉर क्वेश्चनेयर्स, और क्वेश्चनेयर में दे गो फॉर गूगल फॉर्म्स बिकॉज इट्स ईजी एंड इट्स कन्वीनियंट के व्हाट्सएप यू पर आए रोज जो है वो गूगल फॉर्म्स शेयर हो रहे होते हैं कि प्लीज़ फिल दिस गूगल फॉर्म फॉर माई रिसर्च. तो इस अप्रोच से आप जा सकते हो, लाइक क्वेश्चनेयर वाली अप्रोच से जा सकते हो. इसके अलावा क्या क्या अप्रोचेज हो सकती हैं हमारे पास डाटा कलेक्शन में, इसके अलावा हमारे पास डाटा कलेक्शन में यू कैन गो फॉर हॉस्पिटल रिकॉर्ड्स. ठीक हो गया, जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल आप रिसर्च कर रहे हो कि एक स्पेसिफिक हॉस्पिटल में गायनी के वार्ड में कितने पेशेंट्स को एपिड्यूरल एनर्जीजिया देते हैं ड्यूरिंग लाइक डिलीवरी, तो उसके लिए यू कैन गो फॉर हॉस्पिटल रिकॉर्ड्स. उसमें थोड़ा सा ये मसला होता है कि यू हैव टू चेक कि आपके जो भी आपका एफिलिएटेड हॉस्पिटल है वो रिकॉर्ड्स दे देते हैं स्टूडेंट्स को या नहीं देते. तो मोस्ट ऑफ द टाइम दे गिव, लेकिन मतलब लाइक आपको थोड़ी सी एफर्ट करनी पड़ेगी. तो आप रिकॉर्ड्स से भी जा सकते हो, आप सर्वेस भी कर सकते हो, इंटरव्यूज़ भी ले सकते हो. इंटरव्यूज़ इस तरह के जैसे आप हॉस्पिटल में जाओ और आप पेशेंट्स जो हैं डायरेक्ट उनसे जो है अपना क्वेश्चनेयर लाइक एन इंटरव्यू करा के फिल करा लो, तो ये तरीका भी हो सकता है. तो इट डिपेंड्स कि आपका क्वेश्चन क्या है. ठीक है, तो इसी तरह नेक्स्ट चीज़ हमारे पास क्या है, डाटा एनालिसिस. अब हमने डाटा कलेक्शन कर लिया, हमने डाटा कलेक्शन हमारे पास लाइक सारा डाटा आ गया, लेकिन दैट इज़ इन रॉ फॉर्म. ठीक हो गया, वो एक हमारे पास प्रॉपर सिस्टेमिक उसमें लाइक प्रेजेंट नहीं है. बिकॉज व्हेन यू गाइस रीड रिसर्च आर्टिकल, अच्छा वन मोर थिंग, एनी ऑफ यू जो भी रिसर्च करना शुरू करे, सबसे पहले उसको ये करना चाहिए लाइक आज से उसको क्या करना चाहिए. बिकॉज अ लॉट ऑफ लाइक फर्स्ट ईयर मेडिकल स्टूडेंट दे कम टू मी एंड दे आस्क के हम लोग फर्स्ट ईयर में हैं तो हमें समझ नहीं आ रही कि हम अभी रिसर्च तो लाइक हम अभी रिसर्च नहीं करना चाहते, लेकिन वी वॉन्ट टू गेट इन टू रिसर्च कल्चर, तो वट शुड वी एग्जैक्टली डू राइट नाउ. तो आई जस्ट टेल देम के स्टार्ट रीडिंग वन आर्टिकल डेली. सो लाइक हेयर इन आरएमयू हमारे पास ये सीन होता है कि हर लेक्चर के एंड पे एक रिसर्च आर्टिकल टीचर ऐड करते हैं अपनी स्लाइड में. लेकिन इवन इफ इट्स नॉट देयर इन योर मेडिकल कॉलेजेस, तो यू कैन व्हाट यू कैन डू इज के आप लोग रोज़ एक आर्टिकल कम से कम ज़रूर पढ़ा करें. ठीक है, आप अगर एक आर्टिकल रोज़ पढ़ोगे ना, तो यू विल नो कि अच्छा लाइक आर्टिकल होता क्या है, लाइक उसके अंदर चीज़ें क्या होती हैं. तो इफ़ यू स्टार्ट रीडिंग एन आर्टिकल, तो आपको आइडिया हो जाएगा कि डाटा एनालिसिस, जो डाटा हमारे पास आर्टिकल में होता है वो एक प्रॉपर सिस्टमेटिक फॉर्म में होता है. जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल इतने परसेंट 70% मेल्स ने ये फॉर्म फिल किया, 70% मेल्स ने ये फॉर्म फिल किया, 40% फीमेल्स ने ये फॉर्म फिल किया. और हमारे पास रिजल्ट में क्या आया कि हमारे पास जो पेशेंट्स आए थे उनमें 60% वर लाइक हाइपरटेंसिव, और इस तरह का कि एक प्रॉपर परसेंटेज या टेबल या यू नो बार पाई चार्ट्स एक प्रॉपर किसी फॉर्म में हमारे पास डाटा आएगा, दैट इज़ डाटा एनालिसिस. अब डाटा एनालिसिस आप करते कैसे हो, ये वैसे तो ना सेकंड और थर्ड सेशन का ये टॉपिक बनता है, बट डाटा एनालिसिस में मेन आप सबको ये पता होगा कि SPSS होता है हमारे पास, स्टेटिस्टिकल एनालिसिस का जो पैकेज होता है.
दैट इज़ अ सॉफ्टवेयर, उसके अंदर आप डेटा एनालिसिस करते हो. आप अपना जो सारा डाटा कलेक्टेड होता है, फॉर एग्जाम्पल इफ़ यू वेंट फॉर गूगल फॉर्म्स, तो आपके वो स्प्रेडशीट पर सारा डाटा अवेलेबल होता है. आप उस स्प्रेडशीट का सारा डाटा, रॉ डाटा, आप SPSS में ऐड करोगे, ठीक हो गया, और वहाँ से फिर आप उसके ऊपर एनालिसिस लगाओगे. आपने जो भी उसके ऊपर आपका टेस्ट बनता है, आपका कास्केड टेस्ट बनता है, नोवा टेस्ट बनता है, वो आपको लाइक अगले सेशन में उसकी डिटेल सारी पता चल जाएगी. आप उसके ऊपर प्रॉपर टेस्ट लगाओगे एंड SPSS विल डू दैट फॉर यू. और ऑनेस्टली लाइक देर आर अलॉट ऑफ अदर प्लेटफॉर्म्स फॉर डूइंग डेटा एनालिसिस, लेकिन SPSS इज लाइक द मोस्ट कन्वीनियंट वन और सबसे ज़्यादा स्टूडेंट फ्रेंडली भी वही है, तो मोस्टली पीपल गो फॉर SPSS. ओके, अब डेटा एनालाइज आपने कर लिया, आपके पास प्रॉपर एक स्टैटिस्टिकल फॉर्म में डाटा आ गया, प्रॉपर परसेंटेजेस में आ गया. आपने जिन जिन वेरिएबल्स को कंपेयर करना था, वेरिएबल्स क्या है हमारे पास, बेसिकली वेरिएबल्स जो आपका क्वेश्चन है उसमें आप लाइक किन चीज़ों को कंपेयर कर रहे हो, किन चीज़ों को फाइंड करने की कोशिश कर रहे हो, दैट आर द वेरिएबल्स. जैसे मैंने एक एग्जांपल दी थी रिलेशन ऑफ PTSD एंड स्लीप पैरालिसिस, तो इसमें हमारे पास वेरिएबल्स आर लाइक स्लीप पैरालिसिस एंड PTSD, तो उनका आपने रिलेशन जो आपने उसके ऊपर टेस्ट लगाया है, ठीक है, उससे आपने उनका रिलेशन वगैरह फाइंड कर लिया, ठीक हो गया. तो आपके पास ये चीज़ आ गई है. अब आपने इसको लाइक ये आपका रिजल्ट है, आपने इसकी इंटरप्रिटेशन की है कि आपके पास क्या रिजल्ट आया, ठीक हो गया. फॉर एग्जांपल ये जो क्वेश्चन है हमारे पास के रिलेशनशिप ऑफ PTSD एंड स्लीप पैरालिसिस, तो इसका हमारे पास रिजल्ट ये होता है कि जो स्लीप पैरालिसिस होती है उस दैट इज काइंड ऑफ डिपेंडेंट ऑन PTSD. द परसेंटेज इज लाइक क्वाइट लो बट स्टिल इट इज डिपेंडेंट. तो ये हमारे पास इसका रिजल्ट है कि हाँ यस, PTSD जो है दैट कैन बी अ पोटेंशियल रीजन फॉर स्लीप पैरालिसिस, ठीक है. उसके बाद हमने क्या किया, रिजल्ट एंड कंक्लूजन आर लाइक टू डिफरेंट थिंग्स इन रिसर्च, ठीक है. नेक्स्ट पॉइंट इज ड्राइंग कंक्लूजन. अब जो रिजल्ट होता है ना सारा, उसमें यू राइट लाइक ऑल द थिंग्स, लाइक जो आपके पास सारा डाटा एनालाइज होकर आया है प्रॉपर परसेंटेजेस की फॉर्म में, रिजल्ट में आप उस सारे लिखते हो प्रॉपर, आप उसको राइट करते हो, इतने परसेंट ये आया था, इतने परसेंट ये आया था, इस चीज़ का, इस चीज़ की इस पर इतनी डिपेंडेंस है, इस चीज़ की इस पर डिपेंडेंस है, आप पूरा डिटेल में लिखते हो. कंक्लूजन में आप क्या करते हो, कंक्लूजन में आप सिंपली इंग्लिश में लाइक ये बताते हो कि क्या ये चीज़ उस पर डिपेंडेंट है या नहीं. यू डोंट गो इन टू स्टैटिस्टिक्स और थिंग्स लाइक दैट. यू सिंपली राइट कि क्या ये चीज़ उस पर डिपेंडेंट है या नहीं, ठीक हो गया. तो रिजल्ट्स आर लाइक काइंड ऑफ अ डिटेल्ड स्टैटिस्टिकल थिंग एंड कंक्लूजन इज जस्ट लाइक राइटिंग अ पैराग्राफ आउट ऑफ योर रिजल्ट्स. ओके, सो नेक्स्ट थिंग इज लाइक राइटिंग द रिसर्च रिपोर्ट, ठीक हो गया. अब आपने अपना जो सारा वर्क है ना उसको राइट डाउन करना है, ठीक हो गया, बिकॉज आपने एक रिसर्च पेपर लिखना है. That is why you were doing the research. तो manuscript writing करनी है अब आपने. manuscript writing में आपने क्या करना है, आपने जो सारा काम किया था ना आपने उसको write down करना है एक article की form में. अच्छा, उसमें हमारे पास क्या होता है कि उसके भी हमारे पास proper components होते हैं. तो सबसे main चीज़ हमारे पास सबसे पहली चीज़ होती है abstract. But like my topic is not manuscript writing, लेकिन I'll just tell the name of the components. तो मेन जो हमारे पास सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ होती है दैट इज़ एब्स्ट्रैक्ट. एब्स्ट्रैक्ट क्या होता है, जैसे हम कहते हैं ना कि समरी ऑफ एनीथिंग, ठीक है. एब्स्ट्रैक्ट इज एक्चुअली होल समरी ऑफ योर मैन्यूस्क्रिप्ट. आपके पूरे मैन्यूस्क्रिप्ट में क्या है वो चीज़ आपके एब्स्ट्रैक्ट में एज ए समरी लिखी हुई होती है, ठीक हो गया. तो सबसे पहले यू राइट एब्स्ट्रैक्ट, देन यू राइट इंट्रो. इसी तरह फिर आप आगे उसके और कंपोनेंट्स होते हैं लाइक कीवर्ड्स फॉर योर रिसर्च एंड your data analysis, your result, your conclusion, limitations for your research, references, जहाँ जहाँ से आपने सारा कुछ लिया वो भी उसमें ऐड करना होता है. तो दैट इज़ लाइक अ डिटेल्ड थिंग कि आपने जो सारा काम किया आप वो राइट करते हो. और एक इंटरेस्टिंग बात मैं बताऊँ, आपकी रिसर्च जैसी भी हुई है, मतलब बहुत अच्छी हो गई है या बहुत बुरी हो गई है फॉर एग्ज़ाम्पल, लेकिन manuscript writing is very important because अगर आपकी रिसर्च थोड़ी बुरी भी चली गई है बट यू राइट अ गुड manuscript, तो ऑनेस्टली इट विल गेट पब्लिश्ड. मतलब राइटिंग तो बहुत ज़्यादा डिपेंड करती है ये चीज़. और अगर आपकी बहुत अच्छी रिसर्च थी, आपका टॉपिक बहुत इनोवेटिव था, आपने डाटा सही कलेक्ट किया, सारा आपने सारा काम सही किया, लेकिन आप उसको प्रेजेंट लाइक राइट अच्छे तरीके से नहीं कर सके, तो उसकी प्रेजेंटेशन ख़राब हो गई ना, तो मतलब
उसको फिर पब्लिश होने में प्रॉब्लम्स आ सकते हैं। और हाँ, राइटिंग में एक और चीज़ हमारे पास ये भी होती है कि जर्नल जो हम जिस जर्नल में हमें अपनी रिसर्च पब्लिश करानी है ना, उस जर्नल का क्या पैटर्न है, हमने ये चेक करना है। ठीक है, तो हर जर्नल का अपना पैटर्न होता है, तो वी जस्ट लाइक चेक के उनके जर्नल का क्या पैटर्न है और फिर हम उसके मुताबिक अपनी सारी हेडिंग्स ऐड करते हैं एंड वी राइट अकॉर्डिंग टू दैट। ओके, लास्ट स्टेप क्या है, आपने सब कुछ लिख लिया, आपके पास मैन्यूस्क्रिप्ट आ गया आपका, ठीक है, अब आपने इसको कराना है पब्लिश, तो उसके लिए आप क्या करोगे, उसके लिए आपने जिस भी जर्नल में इसको पब्लिश कराना है, यू एक्चुअली ईमेल दैट जर्नल, यू ईमेल योर मैन्यूस्क्रिप्ट टू दैट जर्नल के आई वॉन्ट टू पब्लिश दिस रिसर्च। ठीक है, तो दे सी इट, और अगर उसमें कोई मिस्टेक हो तो वो ऑब्जेक्शन लगा के आपको वापस भेज देंगे एंड यू हैव टू लाइक करेक्ट इट। अच्छा, अब उसमें ना हाँ एक बात आती है कि ये ना अलॉट ऑफ पीपल आस्क मी दिस थिंग, आई डोंट नो व्हाई इज इट इवन अ कन्फ्यूजन, लेकिन जो जर्नल्स होते हैं, अगर आपने एक जर्नल में अपनी रिसर्च भेज दी है तो यू कैन नॉट सेंड द सेम रिसर्च टू अनदर जर्नल, लाइक नॉट इवन टू एन इंटरनेशनल जर्नल, कि अगर आपने पाकिस्तान में एक जर्नल में अपनी रिसर्च आपने ईमेल कर दिया उनको एंड दे आर स्टिल रिव्यूइंग इट या उस पर ऑब्जेक्शन वगैरह लग रहे हैं, तो आप ऐसे नहीं कर सकते कि आप इंटरनेशनल किसी जर्नल में आपको कि अच्छा ठीक है यहाँ पे तो जो है वो मैंने लाइक CPSP के जर्नल में सबमिट करा दिया, तो मैं ना लैंसेट इज एन इंटरनेशनल जर्नल तो मैं लैंसेट में भी भेज देती हूँ तो वहाँ पर भी मेरी हो जाएगी पब्लिश। ऐसे नहीं होगा, आप सिर्फ एक ही जर्नल में जा सकते हो। उसमें जर्नल्स की भी हमारे पास जो है वो लाइक इंडेक्स होता है, इम्पैक्ट फैक्टर होता है। इम्पैक्ट फैक्टर क्या होता है हमारे पास कि एक जर्नल लाइक इन सिंपल वर्ड्स एक जर्नल कितना अच्छा है, तो उसमें CPSP में भी ना जो लाइक अच्छे जर्नल्स होते हैं उनकी स्कोरिंग होती है, बाकी जर्नल्स में अगर आपकी रिसर्च पब्लिश हुई है तो लाइक मोस्ट प्रोबेबली यू वांट गेट एनी पॉइंट्स फॉर दैट। एंड इसी तरह फिर हमारे पास इंटरनेशनल जर्नल्स हैं डिफरेंट, उनमें भी पब्लिश कराने का डिफरेंट मेथड है, बट दिस इज लाइक द बेसिक लेआउट ऑफ रिसर्च मेथडोलॉजी के हाउ यू विल गो फ्रॉम वन स्टेप टू अनदर। ठीक है, तो आई जस्ट लाइक समराइज दिस, फर्स्ट ऑफ ऑल यू डू लिटरेचर रिव्यू एंड यू गेट योर क्वेश्चन, देन वंस यू गेट योर क्वेश्चन यू नो कि आपका क्वेश्चन किस रिसर्च डिज़ाइन के अंडर फॉल करता है, इधर इट्स अ क्रॉस सेक्शनल और कोहर्ट स्टडी और लाइक समथिंग एल्स, तो उसके बाद यू राइट अ सिनॉप्सिस एंड हाँ लाइक राइट हियर यू गेट अ सुपरवाइजर फॉर योर रिसर्च टू। गेटिंग अ सुपरवाइजर इज इम्पॉर्टेंट, लाइक इट्स नेसेसरी, यू कैन नॉट डू रिसर्च विदाउट लाइक गेटिंग अ सुपरवाइजर। सो you write synopsis, you send it to the IRB board in your university, they check it and they tell you okay, you can do research on this topic or you cannot do research on this topic, and after that you just start collecting data, then you go for data analysis and you use SPSS for here and then you go to the next step, that is like you conclude your results. Okay, then you write conclusion and the last step and the most important is the manuscript writing, and after that you just get your research published. Okay, moving on to the next slide we have to ye cheez bhi aa gayi hai hamare paas, how to formulate a research question. Ab research question hai, usko formulate kiya kaise jaye, to sabse pehle especially jo beginners hote hain unke liye सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये होता है कि हम क्वेश्चन कैसे बनाए रिसर्च का। दे आर लाइक हम आगे तो काम कर लेंगे, वी कैन इवन राइट सिनॉप्सिस, लाइक देर आर पीपल इन माई यूनिवर्सिटी हु कम टू मी एंड दे आर लाइक दे आर इन फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर एंड दे कम टू मी एंड दे आर लाइक हम सिनॉप्सिस भी सारा लिख लेंगे, वी विल इवन डू SPSS एंड स्टफ लाइक दैट, लेकिन हम क्वेश्चन कैसे बनाएं, हमें क्वेश्चन ही नहीं समझ आ रहा। ठीक है, मतलब कि यू नो फाइंडिंग अ क्वेश्चन इज काइंड ऑफ अ हार्ड टास्क, बिकॉज आपकी पूरी रिसर्च उस चीज़ पर डिपेंड कर रही होती है, और स्पेसिफिकली वैन इट्स योर फर्स्ट रिसर्च तो यू वॉन्ट योर क्वेश्चन टू बी वेरी इनोवेटिव एंड यू नो कि आपको ऐसे लग रहा होता है कि मेरा ऐसा क्वेश्चन हो कि बस ग्राउंड ब्रेकिंग हो और कोई नई चीज़ आ जाए मेडिसिन की फील्ड में और बस मैं पॉपुलर हो जाऊँ, आपका ना ये वाला माइंड सेट होता है, लेकिन ऑफकोर्स यू कैनॉट डू दैट बिकॉज आपने उसके लिए प्रॉपर कुछ चीज़ें देखनी होती हैं, प्रॉपर चीज़ों को कंसिडरेशन में लेना होता है, तो उसके लिए आपने क्या लाइक क्या कंसिडर करना है। ठीक है, उसके लिए एक वी हैव अ क्राइटेरिया है, दैट इज़ फाइनर, दिस इज़ एक्चुअली एन एब्रीविएशन, फाइनर क्राइटेरिया। तो ये होता क्या है, इट्स एफ से फिजिबल, आई से इंटरेस्टिंग, एन से नॉवल,
ई से एथिकल एंड आर से रेलिवेंट. अच्छा, if you are doing a research on a topic, you find a topic very interesting, ठीक है, आपको बहुत पसंद आ जाता है टॉपिक एंड यू से कि इस पर तो मैंने रिसर्च करनी है, तो सबसे पहली चीज़ तो ये होनी चाहिए कि उस टॉपिक को फिजिबल होना चाहिए, लाइक उस टॉपिक को प्रैक्टिकल होना चाहिए, ग्राउंड लेवल पे वो टॉपिक हो सके, इम्प्लीमेंट हो सके. कोई ऐसा वो ना हो कि कोई आप बिल्कुल ही जो है वो बहुत ही कोई बड़े लेवल की चीज़ें हैं जो प्रैक्टिकली हो ही नहीं सकती, तो ऐसा नहीं होना चाहिए. फॉर एग्जाम्पल, लाइक लेट मी गिव यू एन एग्जाम्पल. अब एक रिसर्च है, उसमें ये है हमारे पास कि हमने अफेक्ट फाइंड करना है एपिड्यूरल एनाल्जेसिया का. एपिड्यूरल एनाल्जेसिया इज बेसिकली लाइक काइंड ऑफ पेन किलर थिंग दैट यू गिव ड्यूरिंग डिलीवरी. तो एपिड्यूरल एनाल्जेसिया, अफेक्ट ऑफ एपिड्यूरल एनाल्जेसिया ऑन द health of neonate and mother in hospitals of Rawalpindi, for example, ये मेरी research है, ठीक है. लेकिन इसका जब मैं exclusion inclusion criteria डालती हूँ तो मैं ये कहती हूँ कि इन इस research में मैं उन लोगों को exclude कर दूँगी जिन लोगों का C-section हुआ, ठीक है. ये बात क्लियर हो गई कि मैं research करना चाह रही हूँ effect of epidural analgesia पे, लेकिन मैं क्या कहती हूँ कि जिन लोगों का C-section हुआ था ना, उनको तो मैं एक्सक्लूड कर दूंगी इस रिसर्च में से, उनको उन पे नहीं मैंने डाटा कलेक्ट करना. बट प्रैक्टिकली ग्राउंड लेवल पे होता क्या है इन रावलपिंडी, लाइक गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स में मोस्टली, कि सी सेक्शन में ही एपिड्यूरल एनाल्जेसिया देते हैं. सी सेक्शन के अलावा बहुत कम ऐसे केसेस होते हैं जिसमें दे गिव एपिड्यूरल एनाल्जेसिया. तो अब क्या होगा इफ अगर मैं ये क्वेश्चन ले लूँ फॉर एग्जाम्पल, तो डाटा कलेक्शन के टाइम मैं इस पर डाटा ही नहीं कलेक्ट कर सकती बिकॉज इसके तो पेशेंट अवेलेबल ही नहीं है मेरे पास. इसके पेशेंट तो कोई आते होंगे, दो तीन आते होंगे, तीन चार महीने में कोई दो तीन ऐसे होता होगा कि सी सेक्शन के अलावा उन्होंने किसी को एपिड्यूरल एनाल्जेसिया दिया है, तो फिर इस पर तो मैं रिसर्च कर ही नहीं सकती. अब क्वेश्चन तो ठीक है, इंटरेस्टिंग है, मुझे भी अच्छा लगता है, सुनने में भी सही लग रहा है, लेकिन ये फिजिबल नहीं है ग्राउंड लेवल पे, प्रैक्टिकली नहीं है ये, तो इस क्वेश्चन को मैं नहीं लेके जा सकती. नेक्स्ट थिंग क्या होनी चाहिए, आपका जो क्वेश्चन है दैट शुड बी इंटरेस्टिंग, ठीक है. इंटरेस्टिंग किस सेंस में होना चाहिए? इंटरेस्टिंग इस सेंस में नहीं होना चाहिए कि इट शुड बी अबाउट वीडियो गेमिंग और समथिंग लाइक दैट. इंटरेस्टिंग इसको इस सेंस में होना चाहिए कि यू शुड सी कि सेलिंग चीज़ क्या है. इस टाइम हमारे पास एक सेलिंग टॉपिक कौन सा चल रहा है, जर्नल्स के लिए सेलिंग टॉपिक क्या है. फॉर एग्जाम्पल कोविड आया, अब कोविड आया, कोविड इतनी बड़ी डिजीज़ थी, एक एपिडेमिक थी, पूरी दुनिया में फैल गई. Of course, journals को उस पर रिसर्च चाहिए थी. Journals wanted to publish a research on that topic because इतना बड़ा केस है कि हर बंदे को उसमें इंटरेस्ट है, हर बंदा उसके बारे में जानना चाहते हैं. तो एट दैट टाइम अगर आप कोविड पर रिसर्च कर रहे हो और आप किसी जर्नल को अपने भेजते हो तो मतलब वो उसको एक्सेप्ट करेंगे बिकॉज दैट इज समथिंग सो इंटरेस्टिंग, दैट इज लाइक दैट इज अ सेलिंग टॉपिक. तो ऐसे कोई प्रॉपर सेलिंग टॉपिक होना चाहिए. फॉर एग्जाम्पल जैसे अभी हमारे पास अगर हम पाकिस्तान में देखें तो हमारे पास सेलिंग टॉपिक क्या हो सकता है, लाइक मेडिकल एजुकेशन में और साइकोलॉजी वगैरह में वी कैन से कि इस टाइम जेंडर डिस्फोरिया इज अ लाइक वेरी इंटरेस्टिंग टॉपिक बिकॉज ऑल ऑफ अस नाउ के ये LGBTQ एंड दिस ट्रांसजेंडर स्टफ दिस इज गेटिंग वेरी पॉपुलर नाउ डेज. और पहले हाँ ऑफ कोर्स इट वाज लाइक काइंड ऑफ एन इंटरनेशनल थिंग पास्ट में, लेकिन अब इट्स ऑल्सो there in Pakistan and it's like prevailing so much. So this is something we can say that this is a selling topic. इस पर अगर आप research करते हो तो journals would like to take it because that is like very prevalent right now. तो आप gender dysphoria पे, gender dysphoria is basically के when people are not satisfied with their gender, के उनका gender ये नहीं होना चाहिए था, that is actually gender dysphoria. तो दिस इज़ समथिंग यू कॉल इंटरेस्टिंग, ओके. लेकिन हाँ, इंटरेस्टिंग से पहले भी यू शुड सी इफ इट्स फिजिबल और नॉट, बिकॉज अगर यू आर डूइंग रिसर्च ऑन जेंडर डिस्फोरिया या इस तरह के किसी टॉपिक पे ना, ट्रांसजेंडर्स पे, ट्रांसजेंडर कम्युनिटी पे या LGBTQ पे या इस तरह की चीज़ पे, तो हो सकता है कि वो एथिकली रिसर्च सही ना हो बिकॉज यू कैन नॉट जस्ट गो एंड आस्क पीपल के इफ दे आर गे और लेस्बियन और स्टफ लाइक दैट, बिकॉज दैट इज़ नॉट लाइक एथिकली राइट. तो हो सकता है कि आपको अपनी यूनिवर्सिटी से एथिकल अप्रूवल ही ना मिले उस चीज़ का कि नहीं एथिकली तो ये सही नहीं है. तो उसमें आपको थोड़ा सा ये देखना होगा कि ऐसा क्वेश्चन हो जो एथिकली राइट हो, ठीक है.
लाइक अभी मेरी अपनी भी एक रिसर्च इसके ऊपर चल रही है, दैट इज के वट इज द एटीट्यूड और परसेप्शन ऑफ मेडिकल स्टूडेंट्स ऑन ट्रांसजेंडर्स। तो इसमें एथिकली कुछ गलत नहीं है, आप क्या कर रहे हो, आप अपनी यूनिवर्सिटी के मेडिकल स्टूडेंट्स से बस ये पूछ रहे हो कि क्या आपको लगता है कि मतलब ट्रांसजेंडर्स को लेके आपके परसेप्शन क्या है, कि आपको लगता है कि दे शुड गेट मेडिकल ट्रीटमेंट इक्वली और नॉट। तो मतलब आप उस पर परसेप्शन फाइंड कर रहे हो ना, एक चीज़ की प्रिवेलेंस फाइंड कर रहे हो, तो दैट इज एथिकली फाइन। वरना अगर इसमें आप थोड़ा आगे जाओ तो मतलब इट कैन बिकम काइंड ऑफ एथिकली चैलेंजिंग। हाँ, तो ये चीज़ आपने ज़हन में रखनी है। नेक्स्ट चीज़ कि आपका जो भी क्वेश्चन है ना, दैट शुड बी अ बिट इनोवेटिव, ठीक है, इनोवेशन होनी चाहिए उसमें। बिल्कुल ऐसे ना हो कि एक बहुत ही पुरानी चीज़, एक बहुत ही पुराना टॉपिक जिस पे ऑलरेडी आपके लाइक पूरी दुनिया में भी रिसर्च हो चुकी है, आपके कंट्री में भी रिसर्च हो चुकी है, आपकी यूनिवर्सिटी में भी रिसर्च हो चुकी है और कई बार रिसर्च हो चुकी है, वो चीज़ इनोवेटिव ही नहीं रही, आप उसके ऊपर रिसर्च स्टार्ट कर दो, ठीक है। तो उसका फ़ायदा नहीं है ना, बिकॉज मतलब हु वुड लाइक टू रीड दैट काइंड ऑफ रिसर्च जो बिल्कुल इनोवेटिव ही नहीं है। तो दैट इज़ अ थिंग अगेन। ओके, सो हाँ, नॉवल होनी चाहिए आपका क्वेश्चन। अच्छा, अब नॉवल में ना, हाँ, इसमें हो सकता है किसी बंदे के जहन में ये क्वेश्चन आए कि क्या इसका मतलब फिर ये है कि दुनिया में किसी भी टॉपिक पे अगर पहले रिसर्च हुई है तो फिर मैं उस पर रिसर्च नहीं कर सकता, बिकॉज फिर वो नॉवल तो नहीं रहेगा, वो इनोवेटिव तो नहीं होगा। हो सकता है ये क्वेश्चन आए किसी के माइंड में, उसका आंसर ये है कि ऐसा नहीं है कि अगर दुनिया में किसी बंदे ने किसी एक टॉपिक पे रिसर्च कर लिया तो आप उस सेम टॉपिक पे रिसर्च नहीं कर सकते, ऐसा बिल्कुल नहीं है। फॉर एग्जांपल, अगर एक चीज़ है टाइफाइड है, टाइफाइड की कोई नया कोई मतलब कि उसका जो कोई भी ट्रीटमेंट है या कुछ भी है उस पर रिसर्च हो चुकी है, अमेरिका में रिसर्च हो चुकी है, जॉन हॉपकिंस में रिसर्च हो चुकी है, वो वहाँ पर रिसर्च हुई है, आप अपने रीजन में रिसर्च कर रहे हो। अगर आपके पास एक ऐसा क्वेश्चन है जिस पर पहले रिसर्च हुई भी है, आप उसमें अगर स्टडी सेटिंग भी चेंज कर रहे हो ना, बट एग्जैक्टली इज स्टडी सेटिंग इज कि आपकी वो रिसर्च हो किस जगह पे रही है, ठीक हो गया। तो आप अगर उसका सिर्फ स्टडी सेटिंग भी चेंज कर देते हो ना, तो आप उस पर रिसर्च कर सकते हो। क्यों? क्योंकि पहले वो रिसर्च हुई थी जॉन हॉपकिंस में, वो रिसर्च हुई थी अमेरिका में, वो अमेरिका की पॉपुलेशन पे हुई थी, अमेरिकन लोगों से डाटा कलेक्ट हुआ था, तब वो रिसर्च हुई थी। अब वो रिसर्च आप अपनी यूनिवर्सिटी में कर रहे हो, आप अपनी यूनिवर्सिटी से जो भी आपका एफिलिएटेड हॉस्पिटल है उनके पेशेंट्स पे आप वो रिसर्च कर रहे हो, तो स्टडी सेटिंग चेंज हो गई ना, तो आप उस पर रिसर्च कर सकते हो। और बल्कि हाँ, दैट इज़ इवन गुड कि अगर आपके पास एक रेफरेंस स्टडी है बिल्कुल सेम टू सेम एज योर क्वेश्चन, तो आप उसको अपनी रिसर्च के दौरान उससे यू नो यू कैन टेक हेल्प अलॉट ऑफ लाइक हमेशा बल्कि यही होता है कि जब भी हम किसी टॉपिक पर रिसर्च करते हैं तो हम उस तरह की कोई रेफरेंस स्टडी ढूंढते हैं कि अगर इस तरह की कोई पहले रिसर्च हुई है तो हम उसको ना अपनी पेरेंट रिसर्च बना लेते हैं कि हमें अपनी रिसर्च में जो सारी हेल्प चाहिए होगी, हमने जो सैंपल साइज देखना होगा, जो सारा कुछ करना होगा, वो हम इस रिसर्च से लेंगे। तो लाइक दैट इज़ अ थिंग कि ऐसा नहीं है कि अगर कोई क्वेश्चन है एक उस पर पहले रिसर्च हो चुकी है तो अब आप दोबारा उस पर बिल्कुल नहीं रिसर्च कर सकते, नहीं ऐसा नहीं है। आप स्टडी सेटिंग चेंज कर लोगे और आप उस पर दोबारा रिसर्च कर सकते हो। आपको ये भी कह सकते हैं कि अच्छा ठीक है, वो रिसर्च तो इंटरनेशनली हुई भी थी, ठीक है, वो रिसर्च इंटरनेशनली हुई भी थी तो हमने नेशनली कर ली। अगर कोई रिसर्च नेशनली हुई भी है तो फिर क्या हम उस पर दोबारा रिसर्च नहीं कर सकते? नहीं। अगर वो रिसर्च फॉर एग्जांपल पहले आगा खान में हुई भी है और आगा खान की ही पॉपुलेशन थी, आगा खान हॉस्पिटल की पॉपुलेशन थी, और उसको आप अपने मेडिकल कॉलेज की पॉपुलेशन पर आप कर रहे हो, तो आप बिल्कुल कर सकते हो। क्यों? क्योंकि अगेन पॉपुलेशन तो चेंज हो गई, पॉपुलेशन चेंज हो गई तो आप उस पर रिसर्च कर सकते हो। ओके, नेक्स्ट थिंग, हाँ, अगेन वी हैव लाइक दैट पॉइंट, एथिकल वाला पॉइंट, कि आपका जो क्वेश्चन हो उसको एथिकल होना चाहिए। ऐसी कोई चीज़ ना हो जो एथिक्स के जो प्रिंसिपल्स हैं उनके अगेंस्ट जाती हो। अच्छा, अब वी ऑल नो, वी आर मेडिकल स्टूडेंट्स एंड वी ऑल नो के मेडिकल एथिक्स क्या होते हैं, मैं सिंपल ए बी सी डी के मीटिंग एंड होने लगी है, मैं अगेन सेम लिंक पे ज्वाइन करने अगेन मैं मीटिंग जनरेट कर देती हूं। ओ ओके, श्योर, गो अहेड, यू कैन कंटिन्यू जब तक ये चल रही है, इट माइट एंड एनी टाइम। ओ ओके, सो अच्छा, नेक्स्ट चीज़ क्या है हमारे पास, के एथिकल होना चाहिए वो टॉपिक।
तो एथिकल जो भी हमारे पास लाइक मेडिकल एथिक्स के जो प्रिंसिपल आते हैं हमारे पास, ए बी सी डी ई, ऑटोनॉमी, बेनिफिशेंस एंड ये जो सारी हमारे पास चीज़ें आती हैं, इन चीज़ों को इन चीज़ों से ना उसको अलाइन करना चाहिए, इसके अगेंस्ट नहीं हो। मतलब आप को आपकी रिसर्च के दौरान किसी को Okay, Amna, you can take your time. Meanwhile, we can move to the energizer for 5 to 10 minutes. Nimra, are you with us? ओके गाइस, मैं आप लोगों की स्क्रीन पे एक पिक्चर शो होगी, तो यू हैव टू कैप्शन दिस पिक्चर, और जो भी आपके दिमाग में सबसे पहला वर्ड आएगा तो आप लोग अपने चैट बॉक्स में हमें बताएं।
गाइस यू कैन ड्रॉप इन योर कमेंट्स यूट्यूब के लाइव चैट में या फिर इन द व्हाट्सएप ग्रुप. There are some comments regarding that in the YouTube live chat box. You can also share it in the, if you can, in the participants group on the WhatsApp as well. If you have any other picture, you can share that, or we can continue with the speaker. सो तो नहीं गए, नींद तो हम बहुत रही है, वो प्लीज सोए ना कभी. ओके आमना, आर यू देयर? Yes. Okay, I think we should continue. Yes, we should continue with the slides. Oh, okay. Is my screen visible? Mariam, is my screen visible? Yes, it's visible just now. Just now it's visible. Oh, okay, I'll just go ahead then. Achha, where was I? I was on like ethical, ethical wala point I discussed it. And then the last point is relevant. Like, your question, whatever you make, usko relevant hona chahiye. Kisi ka mic on hai, I guess. Okay, jo bhi question aapne banaya, usko relevant hona chahiye. With your like ongoing problems, ठीक है? ऐसा ना हो कि कोई ऐसी चीज़ जो बहुत past में हुई थी, like जिसको अब करने का कोई फायदा भी नहीं है, कोई अब उसकी relevance भी नहीं बनती, you start doing that. या मतलब इसकी हम मैं दूसरी example अगर आपको दूँ easy, तो उससे आप इसको ऐसे समझ सकते हो कि दो चीज़ें, उनका correlation for example find out हो ही नहीं सकता, लेकिन
यू जस्ट मेक अ क्वेश्चन ऑफ देयर कोरिलेशन, तो ऑफ कोर्स वो रेलिवेंट नहीं होगा. जैसे हाँ, तो अब आपको पता कैसे चले कि क्या दो चीज़ें रेलिवेंट हैं या नहीं? उसके लिए आप ऑफ कोर्स लिटरेचर रिव्यू करते हो. लिटरेचर रिव्यू में यू सी के इस चीज़ की तो कोई कभी जो है वो इस पर रिसर्च लाइक ऐसे रेलिवेंस की रिसर्च नहीं हुई और कुछ नहीं हुआ, तो यू जस्ट लाइक लीव इट. ठीक है, देन यू डोंट फाइंड इट. कि अगर मेडिकल स्टूडेंट्स और स्क्रीन टाइम हम फाइंड कर रहे हैं तो दैट इज़ समथिंग यू नो रेलिवेंट. लेकिन यू स्टार्ट फाइंडिंग के कोल की एब्जॉर्प्शन कितनी है इन द लंग्स ऑफ मेडिकल स्टूडेंट्स, और आप जिस जगह पे ये कर रहे हो जिन मेडिकल स्टूडेंट्स में, वो कहीं पे किसी कोल मैन के करीब भी नहीं रहते, लाइक उनका कोई उससे ताल्लुक वास्ते ही नहीं है, तो ऑफ कोर्स दैट इज़ नॉट रेलिवेंट. तो यू वांट डू समथिंग लाइक दैट. ओके, सो हाँ, ये बन गया इसका, ये क्वेश्चन हो गया आपका. अच्छा, अब हाँ, एक चीज़ होती है इसमें कि क्वेश्चन, मुझे ये लगता है ऑनेस्टली कि क्वेश्चन कैसे फाइंड करना चाहिए, बिकॉज अ लॉट ऑफ पीपल से कि अगर हम लोग लिटरेचर रिव्यू कर रहे हैं ऑन साइट्स और इस तरह का लाइक पबमेड पे या गूगल स्कॉलर पे, तो वो हमारे पास इंटरनेशनल स्टडीज़ हैं, तो वी डोंट नो कि क्या हमारे लिए वो करना यहाँ पे हमारी सेटिंग में फिजिबल होगा या नहीं होगा. तो उसके लिए आप क्या करते हो, अपनी यूनिवर्सिटी की पहली पुरानी रिसर्च देख लेते हो कि आपकी यूनिवर्सिटी में लोग किस टाइप की रिसर्च करते हैं. ठीक है, कि आपकी यूनिवर्सिटी में लोग किस तरह के टॉपिक्स लेते हैं. लाइक हमारी यूनिवर्सिटी में वी हैव अ लाइक स्टूडेंट मेडिकल जर्नल SGRMU, और देन देर इज़ अदर जर्नल सिर्फ JRMU. तो आई जस्ट ओपन इट और आई सी के पास्ट में लोगों ने किस तरह की रिसर्चेस की थी, किस तरह के क्वेश्चंस को लेके चले थे, तो मैं ना उसी लाइन में सोचूंगी कि हाँ ठीक है, इसी लाइन में मुझे कोई क्वेश्चन मिल जाए. ऑफकोर्स यू कैन टोटली गो फॉर एन इनोवेटिव थिंग लाइक अ कम्प्लीटली डिफरेंट थिंग, बट दिस थिंग इज़ बेटर कि आप जो है यही देखो कि आप आपकी यूनिवर्सिटी में लोग पहले किस टाइप की रिसर्च करें, एटलीस्ट फॉर योर फर्स्ट रिसर्च. तो दैट इज़ अ पॉइंट, और फिर आपके पास क्वेश्चन बन जाएगा. आपका क्वेश्चन बन गया, अब नेक्स्ट चीज़ आपने क्या करनी है. अच्छा, एक बार अगर आपके पास रिसर्च का क्वेश्चन आ गया तो नाउ यू नो कि आपकी रिसर्च ने किस डायरेक्शन में जाना है. ठीक हो गया, उसके बाद आप क्या करोगे, उसके बाद आप करोगे लिटरेचर रिव्यू करना स्टार्ट कर दोगे अपने अपने क्वेश्चन के ऊपर. फॉर एग्जांपल, मैंने एक क्वेश्चन बना लिया अपना, अपनी रिसर्च के लिए मैंने कोई क्वेश्चन बना लिया कि मैं रिसर्च करूँगी ऑन रिसर्च नॉलेज ऑफ मेडिकल स्टूडेंट ऑफ RMU. ठीक है, ये मेरे पास एक क्वेश्चन आ गया. अब मैं ऐसे कहती हूँ कि मेरे पास एक क्वेश्चन तो आ गया, लेकिन आई गेस आई शुड नो अ बिट मोर अबाउट इट, बिकॉज मैंने इस पर प्रॉपर रिसर्च करनी है, मैंने डाटा कलेक्ट करना है, कल को मैंने इस पर प्रॉपर राइट करना है, तो मुझे ना इसका सारा बैकग्राउंड नॉलेज होना चाहिए. जैसे अक्सर हमारे यहाँ क्या कर रहे होते हैं कि जो फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर के मेडिकल स्टूडेंट्स हैं ना, वो भी क्लिनिकल साइड की रिसर्च कर रहे होते हैं, वो भी किसी क्लिनिकल टॉपिक, किसी ड्रग पर रिसर्च कर रहे होते हैं. तो उस केस में फिर क्या होता है कि अब आपको उस स्टेज पर आपको अभी नॉलेज है तो नहीं ना क्लिनिकल साइड का, तो फिर उसके लिए आपको प्रॉपर एक लिटरेचर रिव्यू करना पड़ता है कि आपको पता चल जाए कि आखिर वो चीज़ है क्या. ठीक है, और उसका इन डेप्थ आपको आइडिया हो जाए कि क्या लोगों ने इस पर पहले रिसर्च की थी, तो लोगों ने किस तरह से की थी, क्या अप्रोच लगाई थी. ठीक है, उसके लिए आप लिटरेचर रिव्यू करते हो. अब लिटरेचर रिव्यू के लिए आपके पास क्या क्या ऑप्शन होते हैं, मतलब आपको क्या क्या चीज़ें जो है वो कंसिडर करनी चाहिए. सबसे पहले तो आपने आप कीवर्ड्स एक चीज़ होती है, उसको हम कहते हैं रिसर्च के उसके अंडर हम उसको कहते हैं मैश कीवर्ड्स. तो वो क्या होते हैं, वो ये होते हैं कि आप किन चीज़ों को ले कर लिटरेचर रिव्यू कर रहे हो. मतलब आप एक जा रहे हो आप किसी सर्च इंजन पर, आप क्या जाके सर्च करते हो वहाँ पे, दीज आर द कीवर्ड्स. ठीक है, अब हाँ ओके, वन थिंग है कि हमारे पास इंजन होते कौन कौन से हैं टू सर्च फॉर लिटरेचर. हमारे पास गूगल स्कॉलर होते हैं सबसे इंपॉर्टेंट, देन वी हैव पबमेड, देन वी हैव NIH की लाइब्रेरी, एंड लाइक देन वी हैव लिटरली एनी जर्नल लाइक एनीथिंग. हाँ, तो गूगल स्कॉलर को हम अप्रोच कैसे करें, या किसी भी इस सोर्स को हम अप्रोच कैसे करें. गूगल स्कॉलर को अप्रोच करने का तो सिंपल तरीका है, यू गो ऑन गूगल, आप गूगल ओपन करते हो, लाइक गूगल ओपन करते हो एंड यू राइट गूगल स्कॉलर, और वो आपको गूगल स्कॉलर पर ले जाता है. अब यहाँ जाके गूगल स्कॉलर पर आप जो भी सर्च करोगे
कोई भी आप वर्ड लिखते हो, फॉर एग्जाम्पल आप टाइफाइड लिखते हो, तो उसके ऊपर आपके पास सारे आर्टिकल्स ही आएंगे, सारी रिसर्चेज आएंगी, कोई और चीज़ नहीं आएगी, सिर्फ रिसर्चेज आएंगी. तो दिस इज़ हाउ यू ओपन गूगल स्कॉलर. देन यू हैव पबमेड. पबमेड का भी प्रॉपर हम एक पहले तो एक ऐप होता था पबमेड का, लाइक यू कैन जस्ट गो टू देयर वेबसाइट एंड सर्च. आप NIH की वेबसाइट पर भी जा सकते हो, उनकी लाइब्रेरी में, NIH की लाइब्रेरी में भी सर्च कर सकते हो. देन अगर आपकी अपनी यूनिवर्सिटी का कोई लाइक जो भी जर्नल है, आप लाइब्रेरी में जाके वो ले सकते हो, आप वहाँ पे उसको रीड कर सकते हो. तो ये चीज़ होती है. सबसे जो कॉमन यूज़ होता है और सबसे जो मुझे भी लाइक सही लगता है और इजी टू यूज़, दैट इज़ गूगल स्कॉलर और पबमेड. तो गूगल स्कॉलर पे इट मैटर्स कि आप क्या लिख रहे हो, ठीक है, आप किस चीज़ को कैसे सर्च कर रहे हो. फॉर एग्ज़ाम्पल मुझे एक टॉपिक इंटरेस्टिंग लगता है और मैं उसको गूगल स्कॉलर पे जाकर पूरा राइट करती हूँ, लेकिन जब मैं सर्च करती हूँ तो मेरे पास नीचे उस पर कोई आर्टिकल आता ही नहीं है. तो व्हाट शुड आई डू नाउ? उस केस में मुझे क्या करना चाहिए? उस केस में मुझे ये करना चाहिए कि मैं क्या करूँगी, अपने जो मैंने वर्ड्स टाइप किए हैं उनको थोड़ा चेंज करूँगी. चेंज किस सेंस में करूँगी? फॉर एग्ज़ाम्पल अगर मेरे पास पहले एक पूरी लाइन थी कि फॉर एग्ज़ाम्पल लाइक इफ आई टेक एग्ज़ाम्पल ऑफ the location of nutrient foraminas on humerus, ठीक हो गया, मेरे पास एक पूरी लाइन थी. अब मैं क्या करूँगी, उसको थोड़ा सा लाइक शॉर्ट करती जाऊँगी. अगर इसके ऊपर रिसर्च नहीं है तो इट्स ओके, इसके ऊपर रिसर्च नहीं है इट्स फाइन, आई जस्ट सर्च फॉर न्यूट्रेंट फॉर्मिना ऑन ह्यूमरस या सिर्फ ह्यूमरस बोन, या लाइक उस पर ना मैं थोड़ा सा चेंज करती जाऊँगी ताकि जो भी उससे रिलेटेड किसी भी चीज़ पे रिसर्च है वो मेरे पास आ जाए एंड आई रीड इट और मुझे आइडिया हो जाए कि मेरे टॉपिक से इससे क्या रिलेटेड है. ठीक हो गया. तो कीवर्ड्स आर इम्पॉर्टेंट एंड यू नो मैश कीवर्ड्स लाइक इन रिसर्च. इस चीज़ को प्रॉपर सीखना इसलिए भी इम्पॉर्टेंट है बिकॉज अक्सर ऐसे होता है कि हमें कीवर्ड्स का आइडिया नहीं होता ना, तो हम लोग लिटरेचर को प्रॉपर सर्च भी नहीं कर पाते. मतलब कई ही सारी रिसर्चेज होती हैं, वो होती हैं लेकिन हम उनको ढूंढ नहीं पाते, तो इसलिए ये चीज़ इम्पॉर्टेंट है. देन हमारे पास नेक्स्ट चीज़ है कि एकेडमिक डेटाबेसिस जो आती हैं. एकेडमिक डेटाबेसिस में हमारे पास यही डेटाबेसिस हैं सारी, गूगल स्कॉलर हो गया, पबमेड हो गया. इसके अलावा कोई भी और जो भी हमारे पास लाइब्रेरी, जर्नल्स की लाइब्रेरी, हमारे पास HEC की डिजिटल लाइब्रेरी है इन पाकिस्तान, और इस तरह की कोई भी जो हमारे पास डेटाबेस है दैट कम्स अंडर एकेडमिक डेटाबेस एंड दैट कैन बी यूज फॉर लिटरेचर रिव्यू. ठीक हो गया. नेक्स्ट थिंग वी हैव रिफाइंड सर्च क्वेरीज. अच्छा, इस चीज़ को मैंने थोड़ा कीवर्ड्स में भी एक्सप्लेन कर दिया, लेकिन अपनी सर्च क्वेरी को रिफाइन आपने करते जाना है. अगर आपको किसी एक स्पेसिफिक टॉपिक पे, आपने पूरा टॉपिक जो आप सर्च करना चाह रहे हैं कि हाँ इस टॉपिक पे ना मैं एक रिसर्च आर्टिकल अभी पढ़ना चाह रहा हूँ, वो आपने लिख दिया, लेकिन आप उस पर कोई रिसर्च आर्टिकल मिलता ही नहीं है, तो आप क्या करोगे? आप उस सेंटेंस को ना थोड़ा रिफाइन करते जाओगे, थोड़ा शॉर्ट करते जाओगे, थोड़ा चेंज करोगे, थोड़ा सिंपल करते जाओगे. अगर उस तरह की एग्जैक्ट रिसर्च नहीं है तो थोड़ी सिंपल रिसर्च होगी, ठीक है. किसी चीज़ का अगर फॉर एग्ज़ाम्पल उसके ट्रीटमेंट पे रिसर्च नहीं है तो एटलीस्ट उसकी प्रिवेलेंस पे तो रिसर्च होगी. तो मतलब इस तरह आप थोड़ा बहुत उसको रिफाइन करते हो. देन वी हैव लाइक बुलियन ऑपरेटर्स. तो बुलियन ऑपरेटर्स होते क्या एग्जैक्टली, लाइक एंड एंड और ये वाली सारी चीज़ें इसके अंदर आती हैं. तो जो आप अपना आप एक लिख रहे हो ना लाइन किसी भी रिसर्च लाइक सर्च इंजन के ऊपर, उसमें इन वर्ड्स की बहुत इंपॉर्टेंस होती है, ठीक है. ये वर्ड जब जैसे जैसे आप चेंज करते हो ना, तो हो सकता है आपको पहले एक आर्टिकल नहीं मिल रहा लेकिन आप ये ऐड करते जा रहे हो तो आपको आर्टिकल्स मिलना शुरू हो गए हैं, तो ये चीज़ भी मैटर करती है. देन वी हैव फिल्टर्स. अच्छा, अब होता ही है हमारे पास गूगल स्कॉलर में, आई वॉन्टेड टू एड अ पिक्चर हियर गूगल स्कॉलर की, लेकिन मैं नहीं कर सकी. लेकिन यू गाइस कैन जस्ट ओपन उसको साथ साथ एंड सी इट के व्हेन यू ओपन गूगल स्कॉलर, ठीक है, तो उसके ऊपर जो भी हमारे पास आर्टिकल्स आ रहे होते हैं उसके लिए हमारे पास फिल्टर्स होते हैं. सबसे ऊपर फिल्टर्स होते हैं डिफरेंट चीज़ों के लिए. फिल्टर्स होते हैं हमारे पास कि हम ईयर्स चेंज कर सकते हैं कि हमें इस ईयर के बाद से रिसर्चेज चाहिए, इस ईयर से पहले की रिसर्चेज हम नहीं देखना चाहते. या हम उसको कर सकते हैं कि हमें ज़्यादा साइटेशन वाली रिसर्च चाहिए, हम थोड़ी साइटेशन वाली रिसर्च नहीं चाहिए. तो फिल्टर्स होते हैं, तो उससे आप उसको फिल्टर आउट कर सकते हैं. बिकॉज ये इंपॉर्टेंट क्यों है? ये इंपॉर्टेंट इसलिए होता है ऑनेस्टली कि जब आपने साइनॉप्सिस में या अपनी रिसर्च में एंड पे रेफरेंसेस देने हैं, अपनी रिसर्च के अंदर आपने बाकी रिसर्चेज के रेफरेंस देने हैं, तो उसके लिए ये चीज़ मैटर करती है कि आप जिन पेपर का रेफरेंस दे रहे हो वो बहुत ज़्यादा पुराने ना हों,
उसके लिए हम एक वैसे इट्स बेटर कि 5 सालों से ज़्यादा पुराना पेपर ना हो जिसका आप रेफरेंस दे रहे हो अपनी रिसर्च में, लेकिन लोग लाइक 10 ईयर्स भी ले लेते हैं, बट इट्स बेटर कि वो जितना नया हो, लाइक 10 ईयर्स से पीछे तो आपने बिल्कुल नहीं लेना ना, तो वहाँ पे वो फिल्टर्स यूज़ हो सकते हैं कि बजाय इसके कि आप सारे अपने आर्टिकल्स को नीचे करके देखो कि अच्छा ये आर्टिकल 2001 में हुआ था, नहीं ये तो नहीं मैं कंसिडर कर सकता। इस तरह करने से बेहतर है कि आप फिल्टर लगा लो सैंपल के इस ईयर के बाद मुझे चाहिए, तो दिस इज हाउ वी डू लिटरेचर रिव्यू। नेक्स्ट थिंग इज रीडिंग एब्स्ट्रैक्ट्स। ओके, अब आपने एक टॉपिक सर्च किया, उस पर आपके पास बहुत ज़्यादा आर्टिकल्स आ गए, ठीक हो गया, आर्टिकल्स आ गए लिटरली एक टॉपिक पे हंड्रेड्स ऑफ आर्टिकल्स आ गए। अब आप वो सारे रीड क्यों नहीं कर सकते फुल आर्टिकल, क्योंकि फुल आर्टिकल इज़ लाइक नॉट वेरी लॉन्ग बट स्टिल इट्स लॉन्ग, तो आप वो पूरा रीड तो नहीं कर सकते कि आपको उसमें से आपको एंड पे पता चले कि अच्छा क्या मेरे काम की ये स्टडी है भी या नहीं, ऐसे आप नहीं कर सकते। आप क्या करोगे, जब आप उसको ओपन करोगे तो आपने सबसे पहले रीड उसको एब्स्ट्रैक्ट करना है। अब आई ऑलरेडी टोल्ड यू इन द स्टार्ट कि एब्स्ट्रैक्ट इज़ एक्चुअली समरी ऑफ द होल मैन्यूस्क्रिप्ट, ठीक है, तो वो दो पैराग्राफ्स होंगे, वो आप दो पैराग्राफ रीड करोगे आपको पता चल जाएगा कि हाँ इस रिसर्च में तो मेरे काम की कुछ चीज़ मुझे मिल जाएगी और इस रिसर्च में तो मुझे बिल्कुल नहीं मिलेगी, इसको तो मैं मिस करा दूँ, इसको मुझे ज़्यादा डिटेल में पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, बिकॉज अक्सर टॉपिक्स आर कन्फ्यूजिंग। आप टॉपिक देख लेते हो, आप उसको ओपन कर लेते हो, लेकिन व्हेन यू रीड द होल आर्टिकल तो आपको आइडिया होता है कि इसका मेरी रिसर्च से तो कोई इतना खास तल्लुक है ही नहीं, तो उसके लिए एब्स्ट्रैक्ट इज़ द बेस्ट थिंग। और इफ़ यू आर यूजिंग गूगल स्कॉलर, तो गूगल स्कॉलर पर तो जब आप ओपन करोगे कोई भी आर्टिकल तो सबसे पहले आपके पास आएगा ही उसका एब्स्ट्रैक्ट, लाइक उसका पूरा टेक्स्ट आएगा नहीं, पहले एब्स्ट्रैक्ट ही आएगा, तो आप एब्स्ट्रैक्ट रीड कर लोगे तो आपको पता चल जाएगा कि शुड आई रीड दिस मोर एंड एड इट इनटू माय रिसर्च या नहीं, बस मैं इसको मिस करा। नेक्स्ट चीज़ है हमारे पास साइटेशन माइनिंग। अच्छा, दिस थिंग इज़ वेरी इंपॉर्टेंट और लाइक नॉट अ लॉट ऑफ पीपल टॉक अबाउट इट, बट ये ना बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि जब आप सिनॉप्सिस लिख रहे हो या अपनी रिसर्च का आप अपना मैन्युस्क्रिप्ट लिख रहे हो, तो उसमें आपको चाहिए फॉर एग्जांपल 10 आर्टिकल्स का आपको रेफरेंस चाहिए, ठीक है, आपको एक तो मिल गया, एक आर्टिकल कहीं से मिल गया, बट आप बाकी उस टॉपिक पे इतना सर्च कर रहे हो आपको कोई आर्टिकल ही नहीं मिल रहा, एंड यू आर लाइक कि अच्छा मुझे तो जो है वो 10 आर्टिकल्स के रेफरेंस देने थे अपनी रिसर्च के अंदर, तो मैं कैसे ढूंढूँ। उसके लिए पता है बेस्ट तरीका क्या है कि अगर आपको एक आर्टिकल मिल गया ना, तो आप उस आर्टिकल ने भी तो रेफरेंस दिए हुए होंगे ना किसी और आर्टिकल के, ठीक है, बिकॉज आपने रेफरेंस देने होते हैं अपने आर्टिकल्स में फ्रॉम अदर आर्टिकल्स, तो वो आप क्या करो जो रेफरेंस उस आर्टिकल ने दिए हुए आप वो ओपन करके सारे वो रीड करो, उससे तो कोई रेलिवेंट आपका नहीं बनता, ठीक हो गया। तो ये एक चीज़ होती है साइटेशन माइनिंग के बजाय इसके कि आप डायरेक्टली बहुत ज़्यादा डेटाबेसिस को सर्च करो, आप सबसे ज़्यादा रेलिवेंट एक दो सर्च कर लो आर्टिकल्स, और फिर उन्हीं आर्टिकल्स के आप आगे से देखो कि उन्होंने किस चीज़ के रेफरेंस दिए हुए, एंड लाइक रीड देम एंड ऐड देम इनटू योर रिसर्च, ठीक है, तो दैट इज़ इम्पॉर्टेंट। नेक्स्ट थिंग इज़ सर्च बियॉन्ड जर्नल्स। अच्छा, अब जर्नल्स में तो हम लाइक देखते हैं हम रिसर्च इंजन पर भी हम सारा सर्च कर लेंगे उसको, ठीक हो गया, उसके अलावा आप कहाँ कहाँ सर्च कर सकते हो, आप बुक्स सर्च कर सकते हो, आप प्रॉपर कॉन्फ्रेंसेस सर्च कर सकते हो, आप सब कुछ सर्च कर सकते हो, जैसे लाइक RMU में देयर इज़ अ रिसर्च की कॉन्फ्रेंस जिसको लास्ट ईयर वी कॉल्ड इट रेफकॉन, तो दैट वाज अ कॉन्फ्रेंस बेस्ड ऑन रिसर्च, ठीक है, तो जब आप इस तरह की कॉन्फ्रेंसेस अटेंड करते हो तो यू कम टू नो अबाउट अ लॉट ऑफ टॉपिक्स। जैसे अब मैं ना कोई डाटा बेस सर्च कर रही हूँ, तो वहाँ पर मेरे पास पूरी दुनिया की रिसर्चेज हैं, सारा कुछ है, लेकिन मुझे ये नहीं पता चल रहा कि एक टॉपिक जो इस टाइम पाकिस्तान में ही प्रीवेलेंट है, जिसका इस टाइम मसला बहुत ज़्यादा पाकिस्तान में या फॉर एग्जांपल मेरे रीजन में बहुत ज़्यादा, सिर्फ एक कोई ऐसा मसला हो गया जो सिर्फ मेरे रीजन में, जैसे लेड पॉइजनिंग है, कोई पास माइन है उससे कोई मसला हो रहा है, तो वो सिर्फ मेरे रीजन में हो रहा है, तो उस पर हो सकता है कि इंटरनेशनल डाटा बेसिस में मुझे कुछ ज़्यादा इंफॉर्मेशन ना मिले या कुछ इस तरह काम की चीज़ ना मिले, लेकिन अगर किसी पास की बड़ी यूनिवर्सिटी में कॉन्फ्रेंस हो रही है रिसर्च पे और आई गो देयर, तो ऑफकोर्स उसमें वो इशू बहुत ज़्यादा उन्होंने रेज किया होगा, क्यों, क्योंकि उस एरिया का वो प्रिवेलेंट इशू है, तो दैट्स वाई अटेंडिंग रिसर्च कॉन्फ्रेंसेज इज़ इम्पॉर्टेंट, बिकॉज एक तो आपका वैसे भी एक्सपोजर बहुत ज़्यादा होता है, और ये भी आपको फ़ायदा हो जाएगा कि जो आपके इर्द गिर्द जो आपके बहुत लाइक क्लोज प्रिवेलेंट टॉपिक्स हैं उन पर आपको इंफॉर्मेशन मिलेगी इस तरह की कॉन्फ्रेंसेज से,
इसके अलावा आप क्या कर सकते हो, आप अपने लाइक जो भी यूनिवर्सिटी का जर्नल है आप वो देखो, बाकी सारे जर्नल देखो और बुक्स देखो, बुक्स में भी इस तरह की लाइक चीज़ें आप पढ़ो तो थोड़ा सा ना आप इंटरेस्ट रहते हो तो ये चीज़ आ जाती है। तो सिर्फ डेटा बेसिस नहीं बाकी भी जो चीज़ें हैं उनको भी आई गेस एक्सप्लोर करना चाहिए। नेक्स्ट चीज़ हमारे पास रिव्यू साइटेशंस। अच्छा तो जो लाइक कंटेंट्स थे मेरी प्रेजेंटेशन के उनमें एक ये चीज़ भी थी कि आप एनालाइज कैसे करो किसी आर्टिकल को। फॉर एग्जांपल मेरे पास आर्टिकल आ गया, मैंने ओपन किया, मैंने लिखा, मेरे पास 100 आर्टिकल आ गए लेकिन मुझे मैंने रेफरेंस देना, मुझे क्या पता कि ये आर्टिकल इतना अच्छा है, इतना ये लाइक अप टू द लेवल है कि मैं इसका रेफरेंस डाल दूँ अपनी रिसर्च में, ठीक है, बिकॉज आई वॉन्ट कि मेरी रिसर्च में अच्छी ही आर्टिकल्स के रेफरेंस आएँ। तो उसके लिए मैं क्या करूँ, उसके लिए आप क्या कर सकते हो कि आप जो भी आप जो भी आर्टिकल पढ़े हो उसकी साइटेशन देखो कि उसको कितने लोगों ने अपने अपनी रिसर्च में कोट किया है, दैट इज़ कॉल्ड साइटेशन। उसको कितने लोगों ने अपनी रिसर्च में उसका रेफरेंस दिया है। ऑफकोर्स जितने ज़्यादा लोगों ने उसका रेफरेंस दिया होगा दैट मीन्स कि वो उतनी ज़्यादा अच्छी रिसर्च है, उतने ज़्यादा लोगों को अच्छी लगी है, तो उन्होंने इतने ज़्यादा लोगों ने अपनी उसको आर्टिकल में डाला है तो ऑफकोर्स वो अच्छी रिसर्च है। तो इससे एक मैं अप्रेज कर सकती हूँ कि हाँ जो ये रिसर्च है ना लाइक दैट इज़ अ वेरी हाई एंड रिसर्च, तो मतलब दिस इज़ हाउ यू अप्रेज अ रिसर्च रिसर्च पेपर। द नेक्स्ट थिंग इज़ के सर्च सिनोनिम्स। फॉर एग्ज़ाम्पल अच्छा अब ये ना मेडिकल टर्म्स के लिए तो ऑफकोर्स ये नहीं हो सकता, बिकॉज आपने टाइफाइड पे सर्च करना है, आपने हाइपरटेंशन पे सर्च करना है, आपने डायबिटीज़ पे आपने कोई चीज़ सर्च करनी है तो उसमें आपने क्या ही सिनोनिम यूज़ करना है, बिकॉज मतलब वो तो एक प्रॉपर टर्म है ना। लेकिन आप इंग्लिश के जो वर्ड्स हैं उनके लिए तो प्रॉपर सिनोनिम कर सकते हो ना, चेंज कर सकते हो कि आप अगर पहले लाइक किसी चीज़ की परसेप्शन आप सर्च कर रहे हो कि परसेप्शन ऑफ मेडिकल स्टूडेंट्स ऑन अ स्पेसिफिक टॉपिक, ठीक हो गया, तो उससे आपको कुछ नहीं आ रहा तो यू जस्ट गो फॉर बिहेवियर्स ऑफ मेडिकल स्टूडेंट ऑन टूवर्ड्स दिस टॉपिक, या एटीट्यूड ऑफ मेडिकल स्टूडेंट्स टूवर्ड्स दिस टॉपिक, या इस चीज़ की प्रिवेलेंस। अच्छा दीज आर नॉट एग्जैक्टली लाइक सिनोनिम्स ऑफ ईच अदर बट ये मिलते जुलते वर्ड्स हैं, तो इवन इफ़ यू चेंज वर्ड्स तो इट अफेक्ट्स, ठीक हो गया। उसके बाद लास्ट चीज़ जो है दैट इज़ सेफ सर्च अलर्ट्स, ठीक हो गया। तो सेफ सर्च अलर्ट्स हमारे पास क्या है कि दैट इज़ नॉट एग्जैक्टली हाउ यू डू दिस लिटरेचर रिव्यू, लेकिन ये एक पॉइंट है आपकी रिसर्च की जो आपका जो रिसर्च की जर्नी है उसको बेटर बनाने के लिए। और किस तरह से कि कोई भी जर्नल है फॉर एग्जांपल तो उसके जो नोटिफिकेशंस वगैरह हैं वो आप कर लो, लाइक या आप उसकी सब्सक्रिप्शन ले लो या कुछ भी ऐसा कर लो ताकि जब भी कोई नया आर्टिकल आए जो आपके इंटरेस्ट का हो तो आपको पता चल जाए। तो ऑनेस्टली लाइक अ लॉट ऑफ पीपल वुड से कि दिस इज़ सो अनोइंग कि आपके पास जो है वो बार बार आ रही हैं नोटिफिकेशन आ रही हैं जर्नल्स के और सारा कुछ, बट दिस इज़ अ गुड थिंग। क्यों? क्योंकि अक्सर ऐसा होता है कि हमें पता ही नहीं होता कि इस टाइम प्रिवेलेंट टॉपिक कौन से हैं, तो जब हमें वो नोटिफिकेशन आता है ना तो इवन इफ़ यू डोंट ओपन दैट जर्नल एंड रीड द लाइक द होल आर्टिकल तो हम एटलीस्ट उसका टॉपिक पढ़ लेंगे तो वी विल नो कि इस टाइम पे करंटली किस किस्म के टॉपिक्स पे रिसर्च हो रही है। तो लाइक आप थोड़ा सा कनेक्टेड रहते हो तो लाइक दैट इज़ गुड फॉर यू। अगर आपने अपना बाद में क्वेश्चन बनाना है तो वहाँ से आपको आइडियाज़ भी बहुत ज़्यादा मिलते रहते हैं बिकॉज आप पे कॉन्स्टेंटली आइडियाज़ की बम्बार्डमेंट हो रही है, तो दैट्स वाई अगर आप जो है वो कर लेते हो जर्नल्स को सब्सक्राइब कर लेते हो, उनके नोटिफिकेशन ऑन कर लेते हो तो इस चीज़ का भी बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। ओके आई गेस लिटरेचर रिव्यू तक ही था। ओके आई एम जस्ट I'm just done. I didn't put thank you slide in the end because I was like I'll just say thank you and will not put it. I don't know why I did it. So thank you very much. Sara kuch cover ho gaya. Ab agar koi Mariam agar koi questions hain chat box mein ya group mein koi questions hain to mujhe bata dein. आई वॉज थिंकिंग कि मैं आपको पार्टिसिपेंट्स वाले ग्रुप में ऐड कर देती हूँ सिंस इट विल बी ईजियर, आप वन टू वन इंटरेक्ट कर सकती हैं, बच्चों ने वहाँ क्वेश्चन वो भेज देंगे तो यू कैन आंसर देम, सो वी कैन एंड द मीटिंग एंड वी कैन टेक द क्वेश्चन आंसर सेशन ओवर देयर, यू कैन अप्लाई इन दैट ग्रुप। ओके आई जस्ट लाइक टाइप देयर और यस देयर आर फ्यू क्वेश्चंस
There are a few questions. They have sent 3 or 4 questions by now, and I think it would be better if you will be one-on-one answering them in the group, interacting with the participants. Okay, thank you. उसे अटेंड करना पड़ता है, उसे दूर चालू ना, क्या फिर मुझे कह दो कि मैं नहीं बना सकती।